5 seconds. Are you done with all the shading? Yes, almost. Okay, we are live now. ओके जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम. मैं शहीर आजम हूँ, एक साइकोलॉजिस्ट बाय प्रोफेशन. आई हैव बीन वर्किंग विद चिल्ड्रन विद एडिशनली मेनी इयर्स नाउ. सो एडमिन हूँ ऑटिज्म रिसोर्स ग्रुप की. आई वुड लाइक टू वेलकम यू ऑल टुडे ऑन बिहाफ ऑफ ऑटिज्म रिसोर्स ग्रुप. थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस. और आज का टॉपिक बड़ा इंटरेस्टेड है. व्हेन आई वाज स्टूडेंट तो मेरी नज़र से बस एक बार एक क्लाइंट गुजरी थी, दैट म्यूजिक थेरेपी इज वेरी इफेक्टिव फॉर चिल्ड्रन और एडल्ट हु आर ऑन स्पेक्ट्रम. उसके अलावा तब मुझे कुछ पता नहीं था, बट व्हेन आई स्टार्टेड स्टडिंग ऑन इट तो ये एक पूरी साइंस है जो कि रिसर्च बेस्ड और एविडेंस बेस्ड है. हाउ आई कनेक्टेड विद इट इज के जब मैंने सोचा इसके बारे में तो आई रियलाइज कि जब मैं लो फील करती हूँ पर्सनली तो मैं जब म्यूजिक सुनती हूँ इट बूस्ट माई मूड. तो वो क्यों बूस्ट होता है, इसके पीछे कोई ना कोई साइंस तो होगी, कोई ना कोई तो रिसर्च बेस्ड एविडेंस होंगे. So for that, we have with us Suhail Khan sir today. Assalamu alaikum sir, thank you so much for coming and I welcome you on behalf of Autism Resource Group and everybody who's listening to us. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ji. Assalamu alaikum to everyone. And thank you for joining this meeting on behalf of Autism Resource Group Pakistan. And today's topic is about music therapy and BMGIM practices, which stands for Bonnie Method of Guided Imagery and Music. The subtopic is using music to achieve non-musical goals. So, iske baare mein inshallah aaj hum baat karenge. And if you have any questions, so you can write it in the chat box and you can ask anytime. And then I'll try to answer your question promptly. Otherwise, I'll give you the answer later after this meeting. So first of all, I would like to ask you that what do you think? What is music? Can anyone tell me what is music? We will. Music, that is a song or a... No, play. Music is a point that have... And a song is a play that sings songs that music do. Wow, very good. And? The music starts when some person, like a piano. The piano thing was a phone thing. You can put any song if you like on the record or gramophone. Yeah. Very That's good, Rafe and Mahal. You know a lot about music, so very nice. Anyone else can answer the question? If you know what is music? Yeah, I think music know. Is I know. Any kind of vocal or sound of musical instrument. Yeah, very good. Very good. So, okay. So, yeah. If we see the Oxford Dictionary of Languages, so they define music as a vocal or instrumental sounds or both combined in such a way to produce beauty of form, harmony, and expressions of emotions. So this is from the Oxford Languages, but we have other definitions of music as well. So in simple words, if we describe music, so music is organized sounds. So when we organize different sounds in time, so then we can produce music. So music is about organizing the sound. And one more definition, which is music is also a form of auditory communication.
So we express emotions, we can express anything through music, and we can communicate through music. So it's also an auditory form of communication as well. So this is music. We have different elements of music. Like agar main puchun ke what is the complete form of music, to kya jawab hoga kisi ka? Kuch bata sakta what is the complete form of music? Any answer? Complete form of music is a song. ठीक है ना, is a song with words or without words. ठीक है ना, तो उसमें कोई जरूरी नहीं है कि words हों ना भी हों, तब भी music एक song जो है, it's a complete form of music. So when we split song, जब हम song को split करते हैं, तो then we find different elements of music basically. तो elements में क्या है, the basic element of music is rhythm. सबसे पहले rhythm है जिसको हम बीट, जिसका जो है वो यूनिट है. एंड देन वी हैव मेलेडी, जिसका जो है पिच जो है वो उसकी यूनिट है मेलेडी की. और इसी तरह से हारमोनी, टेम्बर, डायनेमिक्स, एंड वी हैव डिफरेंट लॉट्स ऑफ एलिमेंट्स इन म्यूजिक. जो कि फिर कभी कभी को मौका लगा, कोई वर्कशॉप किया, कोई कोर्स करा, तो देन आई डिस्क्राइब इन डिटेल. बट वी हैव डिफरेंट एलिमेंट्स ऑफ म्यूजिक, और जब उन एलिमेंट्स को हम कंबाइन करते हैं, तो देन वी प्रोड्यूस अ कंप्लीट फॉर्म ऑफ म्यूजिक, दैट इज अ सॉन्ग और अ पीस ऑफ म्यूजिक. ठीक है ना, तो दिस इज म्यूजिक जिसमें बहुत सारे एलिमेंट्स मौजूद होते हैं. वेन वी आर लिसनिंग टू अ म्यूजिक, सो यू आर लिसनिंग टू डिफरेंट एलिमेंट्स ऑफ म्यूजिक. तो अब वो थेरेप्यूटिकली हम किस तरह से यूज करते हैं, और म्यूजिक किस तरह से ब्रेन पे अफेक्ट करता है, उसको हम मजीद डिस्कस करेंगे. कि इट इज रिसर्च, और अगर आप रिसर्च पढ़ें, डैनियल लेविटन, ही इज अ न्यूरो साइंटिस्ट इन मैकगिल यूनिवर्सिटी कैनेडा, उन्होंने एक रिसर्च की थी, एंड देन ही फाइंड्स के व्हेन यू आर लिसनिंग और व्हेन यू आर इन्वॉल्व इन एनी म्यूजिकल एक्टिविटी, सो योर ब्रेन वर्क्स इन इट्स एंटायरिटी. पूरा ब्रेन आपका काम कर रहा होता है, पूरा ब्रेन आपका काम कर रहा होता है. इट इज रिसर्च. आपको ये रिसर्च आराम से आप गूगल करेंगे, आपको रिसर्च मिल जाएंगी. आप मैकगिल यूनिवर्सिटी की डॉक्टर डैनियल लेविटन को आप पढ़ें तो पता चल जाएगा, और उन्होंने एक बुक भी लिखी है, दिस इज योर ब्रेन ऑन म्यूजिक. ये डैनियल लेविटन की एक बुक है, इसके ऊपर इसमें पूरा ब्रेन से रिलेट किया गया है म्यूजिक को. तो उसकी उसकी लॉजिक क्या है, आई डिस्कस द लॉजिक कि जी क्यों आपका ब्रेन जो है वो पूरा काम कर रहा होता है, उसके दोनों हेमिस्फीयर्स काम कर रहे होते हैं, राइट हेमिस्फीयर, लेफ्ट हेमिस्फीयर, और कनेक्शंस बन रहे होते हैं आपस में, एक दूसरे को कम्युनिकेट कर रहा होता है ब्रेन. तो ऐसा क्यों होता है, उसकी वजह क्या है. जैसे कि मैंने अभी म्यूजिक के बारे में बताया था, दैट म्यूजिक हैज डिफरेंट एलिमेंट्स. ठीक है ना, म्यूजिक में रिदम भी है, टेम्पो भी है, डायनेमिक्स भी हैं, उसके बाद जनाब हारमनी भी है, उसके बाद टेम्बर. टेम्बर इज अबाउट इंस्ट्रूमेंटेशन, कि जब हम डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट प्ले कर रहे होते हैं, तो हर इंस्ट्रूमेंट की एक डिफरेंट साउंड होती है, उसकी डिफरेंट पिचेज होती हैं. ठीक है ना, कोई हाई पिच पे कोई नोट बज रहा होता है, कोई लो पिच के ऊपर नोट बज रहा होता है. तो जब हम म्यूजिक प्ले भी कर रहे होते हैं या सुन भी रहे होते हैं, तो हम बहुत सारी चीज़ें एक साथ सुन रहे होते हैं, एक साथ हमारा ब्रेन उसको प्रोसेस कर रहा होता है बेसिकली. ठीक है, तो ब्रेन के अंदर एक पार्ट होता है खोखलिया, विच इट्स लाइक अ कीबोर्ड. एक उसके अंदर डिफरेंट हेयर सेल्स होते हैं, उन हेयर वो हेयर सेल्स क्या करते हैं, वो फ्रीक्वेंसी को प्रोसेस करते हैं ब्रेन के अंदर, साउंड फ्रीक्वेंसीज को प्रोसेस करते हैं ब्रेन के अंदर. तो जब हम कोई म्यूजिक सुन रहे होते हैं या किसी म्यूजिकल एक्टिविटी में इन्वॉल्व होते हैं, तो वो एक इट्स वर्क्स लाइक अ सिम्फनी, के सैकड़ों इंस्ट्रूमेंट प्ले हो रहे हैं एक साथ, और डिफरेंट चीजें प्ले हो रही हैं एक साथ, और वो उसको जो है वो प्रोसेस कर रहा होता है ब्रेन आपका, जो है वो ब्रेन उसको प्रोसेस कर रहा होता है. कहीं पे जो है वो पिच प्रोसेस हो रही होती है, कहीं उसकी रिदम प्रोसेस हो रही होती है, कहीं उसका टेम्बर जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं वो प्रोसेस हो रहे होते हैं, कहीं के ऊपर जो है वो उसकी बीट्स प्रोसेस हो रही होती है, कहीं हारमोनी प्रोसेस हो रही होती है. हारमोनी इज अबाउट प्लेइंग टू साउंड और मोर साइमल्टेनियसली. जब हम दो या उससे ज्यादा साउंड को एक साथ प्ले करते हैं, तो देन वी प्रोड्यूस हारमोनी.
जिस तरह हम कॉर्ड प्ले करते हैं, सिंगल नोट एक प्ले कर रहे हैं या हम कीबोर्ड पे कॉर्ड्स प्ले कर रहे हैं तो वो एक से ज्यादा नोट प्ले कर रहे होते हैं, तो दैट इज कॉर्डल हार्मनी, तो वो हम हार्मनी को, तो इसी तरह से और दूसरे एलिमेंट्स हैं म्यूजिक के अंदर जिसको जो है वो ब्रेन बहुत तेजी के साथ प्रोसेस कर रहा होता है हमारा, तो इसीलिए जो है ये एक रिसर्च फैक्ट है कि व्हेन वी आर इवन लिसनिंग टू म्यूजिक आवर ब्रेन जो है वो वर्क्स इन इट्स एंटायरिटी, उसके दोनों हेमिस्फीयर्स काम कर रहे होते हैं, सिग्नल्स एक से दूसरे को दे रहे होते हैं, और फिर इसके साथ अगर वी इंक्लूड मूवमेंट विद म्यूजिक तो वो एक बात हम कहते हैं ना उर्दू में सोने पे सुहागा, तो म्यूजिक के साथ अगर मूवमेंट को भी हम इंक्लूड कर दें तो दैट इज सोने पे सुहागा, बिकॉज एक तो एक क्या हो रहा था, एक तो ब्रेन आपके म्यूजिक को प्रोसेस कर रहा होता है जिसके अंदर वो तेजी से काम कर रहा होता है, उसके डिफरेंट पार्ट काम कर रहे होते हैं ब्रेन के, और दूसरा फिर वो सिग्नल भेज रहा होता है आपकी बॉडी को कि इस नोट के ऊपर या इस पीस ऑफ म्यूजिक पे इस तरह का एक्शन करना है, इसके ऊपर आपने राइट हैंड अप करना है, इस पे लेफ्ट हैंड अप करना है, इसके ऊपर आपने लेग्स की मूवमेंट है, इसके ऊपर जंपिंग है, इसके ऊपर हॉपिंग है, तो वो एक जो है वो ब्रेन इतनी तेजी से काम करता है कि यू कैन नॉट इमेजिन कि एक सेकंड के हजारवें हिस्से में वो इस तमाम प्रोसेस को प्रोसेस कर रहा होता है, तो नाउ यू कैन इमेजिन कि कितना फास्ट काम कर रहा होता है ब्रेन। तो इट इज फैक्ट कि दुनिया में सबसे ज्यादा म्यूजिक को एक्टिवेट करने वाली एक्टिविटी म्यूजिक है, उसके अलावा और कोई भी नहीं है। आई गारंटी यू कि म्यूजिक के अलावा कोई दूसरी ऐसी एक्टिविटी नहीं है जिसमें ब्रेन इतना तेजी से काम कर रहा हो। तो दैट इज हाउ यू नो इन पोस्ट वर्ल्ड वॉर टू जब रिसर्च हुई और उसके बाद तो देन पीपल थिंक, और हुआ उस वक्त क्या कि जी जो वर्ल्ड वॉर के जो जितने भी वेटरन्स थे वो काफी उनके हॉस्पिटलाइज थे, किसी के हाथ कटा हुआ था, किसी की टांगे कटी हुई थी, कोई इमोशनली डिस्टर्ब था, किसी के फैमिली पूरी खत्म हो गई थी, तो उसके लिए वहां पे स्टार्ट में हुआ क्या 1940 के अंदर आफ्टर वर्ल्ड वॉर टू के वहां के जो कम्युनिटी म्यूजिशियंस थे यूरोप के अंदर, स्पेशली इन यूरोप, वहां पे जो है उन कम्युनिटी म्यूजिशियंस ने जो है वो हॉस्पिटल्स में जाके उन्होंने म्यूजिक प्ले करना शुरू किया। उन्होंने म्यूजिक प्ले जब शुरू करना किया तो वहां पे जो लोग अपने गम को भूल गए, उनको जो जो प्रॉब्लम्स थी और जो भी देवर फेसिंग, तो उसको जो है वो चीज पीछे चली गई, और फिर वो उसके बाद जो करंट सिचुएशंस थी, जो करंट सिनेरियोस थे, जो मौजूदा इस वक्त चल रहा था और जो उनकी लाइफ को किस तरह से ट्रांसफॉर्म करना था, तो वो चीजें आगे आनी शुरू हुई और थ्रू दोज म्यूजिशियंस लोगों के अंदर इम्प्रूवमेंट आनी शुरू हुई, उनके इमोशनली जो है वो लोग जो है वो अपलिफ्टेड होने शुरू हो गए, उनके अंदर जो है वो करज आनी शुरू हो गई और वो चीजें भूलना शुरू हो गए। तो दैट वॉज द स्टार्ट ऑफ म्यूजिक थेरेपी आ पोस्ट वर्ल्ड वॉर टू 90, मतलब ये इतना कोई ओल्ड प्रोफेशन नहीं है कि जी ये सैकड़ों साल से म्यूजिक थेरेपी चली आ रही है। हाँ, उसके लिंक्स मिलते हैं कि आप जो है वो अगर बिल्कुल एंशियंट पीरियड में भी चले जाएं तो वहां पे भी म्यूजिक यूज किया गया है फॉर हीलिंग एज वेल, ठीक है ना। अगर आप दूसरे मजाहिब को भी पढ़ें तो मुसलमानों के अलावा हमारा जिस तरह सूफी म्यूजिक है, उसी तरह से दूसरे जो रिलीजन्स हैं उनके अंदर भी म्यूजिक को काफ़ी ज़्यादा अहमियत दी गई है और वहाँ पे उसको फॉर हीलिंग भी यूज़ किया गया है, फॉर हीलिंग पर्पसेस भी यूज़ किया। बुद्धिज़्म के अंदर चलें, बुद्धिज़्म इज़ द ओल्डेस्ट रिलीजन, तो उसके अंदर भी जो है वो उनका हीलिंग और चक्रा और उनका जो जिसको अगर इफ़ एनीवन नो अबाउट द मंडाला ड्राइंग्स और वो सारी चीज़ें, तो दे डेवलप द मंडालाज एंड फिर वो इनर वो दे रिलेटेड टू द मंडाला विद द इनर ऑफ आ ह्यूमन बॉडी कि वो अंदर उसके क्या है सब कुछ, तो उसको रिलेट करते थे लोग और वो तो उस जमाने में भी थी। लेकिन अगर हम कॉन्टेम्प्रेरी म्यूजिक थेरेपी की बात करें तो दैट स्टार्ट्स आफ्टर द वर्ल्ड वॉर टू। उसके बाद फिर जो है वो मिशिगन स्टेट यूनिवर्सिटी स्टार्टेड द फर्स्ट डिग्री इन म्यूजिक थेरेपी, उन्होंने जो है मिशिगन स्टेट यूनिवर्सिटी ने जो है वो पहला एक डिग्री प्रोग्राम म्यूजिक थेरेपी का स्टार्ट किया, एंड देन नाउ इट्स ऑल ओवर द वर्ल्ड, हर जगह आपको जो है वो इसके डिग्रीज मिलेंगी, सर्टिफिकेशंस मिलेंगी, डिप्लोमास मिलेंगे, डिफरेंट प्रोग्राम जो है वो शुरू किए गए हैं, लोगों ने किए हैं और जो कि बहुत सक्सेसफुली चल रहे हैं और इसका बहुत सारे
पॉजिटिव रिजल्ट्स भी आ रहे हैं, बहुत सारी सक्सेस स्टोरीज हैं जो कि आपको गूगल पे मिल जाएंगी, और बहुत सारा जो है वो आपके मटेरियल जो है वो म्यूजिक थेरेपी से रिलेटेड आपको गूगल के ऊपर मिल जाएगा, एंड यू कैन फाइंड इट, एंड इट्स ऑल रिसर्च बेस्ड, इट्स ऑल रिसर्च बेस्ड, तमाम जो है वो रिसर्च बेस्ड है, कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि खुद से किसी ने बना दी हो और कर लिया हो, इस पर तमाम इस पर रिसर्च हुई हुई है. ठीक है, नाउ क्वेश्चन इज कि मेरे लिए आई एम अ लेमैन, तो मेरे लिए म्यूजिक तो डिफरेंट तरह का है, मतलब मेरे लिए म्यूजिक भंगड़ा है, मेरे लिए म्यूजिक जैज है, मेरे लिए म्यूजिक सब कुछ है. सो व्हेन यू टॉक अबाउट व्हेन यू टॉक अबाउट द थेरेप्यूटिक म्यूजिक थिंग, तो अगर हम एएसटी बच्चों की बात करें तो वो कौन सी स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसीज होती हैं या वो कौन से इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जो स्पेसिफिकली म्यूजिक थेरेपी के लिए यूज होते हैं? शहीरा, आल आंसर इन डिटेल, अगर मुझे थोड़ा सा वक्त दें आप, मैं आगे, मैंने जो मेरी प्रेजेंटेशन है उसके अंदर इट इज ऑलरेडी इंक्लूडेड, तो इस सवाल का जवाब आपको आगे जाके पूरा मिल जाएगा कि हम म्यूजिक थेरेपी सेशन जो ऑटिज्म ऑटिस्टिक बच्चों के साथ हैं या ऑडल्ट्स के साथ हम किस तरह करते हैं, क्या सेशन होता है, कौन से इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, आई विल गिव यू द आंसर इन डिटेल इन फ्यू मिनट्स, तो मैं जरूर आपको इसका आंसर दूंगा. ठीक है, तो अब डिस्कसिंग अबाउट द हिस्ट्री ऑफ म्यूजिक थेरेपी, के इस तरह से जो है वो म्यूजिक थेरेपी जो है वो वजूद में आई और उसके बाद उसकी डिग्री जो है मिशिगन स्टेट यूनिवर्सिटी ने अनाउंस की, उसके बाद पूरी दुनिया में फैल गई और फिर इसकी डिफरेंट फॉर्म्स जो है वो म्यूजिक थेरेपी की जो है वो डेवलप हुई और डिफरेंट फिर उसके बाद डेफिनेशंस भी जो है वो हर एसोसिएशन पर मुख्तलिफ बनी है और वहां से जो है वो लोगों ने जो है वो डिफरेंट जो है वो म्यूजिक थेरेपी की डेफिनेशन को ड्राइव किया है. जैसे अमेरिकन म्यूजिक थेरेपी एसोसिएशन सेज के म्यूजिक थेरेपी इज द क्लिनिकल एंड एविडेंस बेस्ड यूज ऑफ म्यूजिक इंटरवेंशंस टू अकॉम्प्लिश इंडिविजुअलाइज्ड गोल्स विद इन अ थेरेप्यूटिक रिलेशनशिप बाय अ क्रेडेंशियल्ड प्रोफेशनल हु हैज कंप्लीटेड एंड अप्रूव्ड म्यूजिक थेरेपी प्रोग्राम. तो यहाँ पे जो है वो ये अमेरिकन म्यूजिक थेरेपी कहता है कि म्यूजिक थेरेपी क्या है, वो ये कहता है कि जी ठीक है आप जो है वो इंडिविजुअलाइज्ड गोल्स को जो है वो एड्रेस कर सकते हैं और अकॉम्प्लिश कर सकते हैं थ्रू म्यूजिक, लेकिन उसके लिए आपके साथ एक प्रोफेशनल का होना जरूरी है जिसने एक अप्रूव्ड म्यूजिक थेरेपी प्रोग्राम जो है वो किया हुआ हो, अचीव किया हुआ. इसी तरह से ब्रिटिश एसोसिएशन ऑफ म्यूजिक थेरेपी जो है वो स्पेशली यूरोप में भी और ब्रिटिश में जो है वो ये इसकी डेफिनेशन यूज की जाती है म्यूजिक थेरेपी की, कि म्यूजिक थेरेपी इज इन एस्टेब्लिश साइकोलॉजिकल क्लिनिकल इंटरवेंशन टू हेल्प पीपल हुज लाइव्स हैव बीन अफेक्टेड बाय इंजरी, इलनेस, डिसेबिलिटी और एनी अदर साइकोलॉजिकल, इमोशनल, कॉग्निटिव, फिजिकल, कम्युनिकेटिव और एनी अदर डिसऑर्डर और नीड. तो ये ब्रिटिश एसोसिएशन ऑफ म्यूजिक थेरेपी कहती है अबाउट म्यूजिक थेरेपी. तो जब मैं कोर्स कर रहा था, आई हैव डन सर्टिफिकेशन इन म्यूजिक थेरेपी फ्रॉम यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन बर्बेक कॉलेज, तो वहां से मैंने सर्टिफिकेशन किया, सर्टिफिकेट प्रोग्राम इसका कंप्लीट किया था आई थिंक इन 2001 एंड 2. तो आई वॉज देयर, तो मैं जब अपना आर्टिकल लिख रहा था रिसर्च का, तो देन आई ड्राइव माई ओन डेफिनेशन ऑफ म्यूजिक, और जो कि बहुत ही सिंपल और सिर्फ वन लाइनर है जिसको मेरी ट्यूटर हिलरी पामर थी उसने भी बड़ा पसंद किया था, कहने ये तो तुमने बहुत ही एक छोटा सा और सब कुछ तुमने इसमें समो दिया. तो वो जो मैंने जो एक अपनी ड्राइव की थी म्यूजिक थेरेपी की डेफिनेशन, वो है कि म्यूजिक थेरेपी इज स्ट्रक्चर्ड यूज ऑफ म्यूजिक टू अचीव नॉन म्यूजिकल गोल्स, जिसकी हमने आज बात भी कर ली थी कि एक स्ट्रक्चर्ड यूज है म्यूजिक का टू अचीव नॉन म्यूजिकल गोल्स. अब नॉन म्यूजिकल गोल्स में आपकी सब कुछ आ जाता है, आपके हेल्थ रिलेटेड चीजें भी आ जाती हैं, आपके साइकोलॉजिकल, इमोशनल, बिहेवियरल, ऑल डोमेन्स कवर्ड इन नॉन म्यूजिकल गोल्स. ठीक है ना, तो आप कुछ भी उससे कर सकते हैं कुछ, और फिर हम कोई जरूरी नहीं है कि हम सिर्फ डिसेबिलिटीज के लिए या हम जो है वो किसी डिसऑर्डर के लिए ही म्यूजिक थेरेपी यूज करें, हम नॉर्मल, एक नॉर्मल इंसान भी म्यूजिक थेरेपी यूज कर सकता है. बट क्या होता है उसमें कि यू हैव टू सेट योर गोल्स ऑफ थेरेपी, कि आपके गोल्स हैं क्या, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. हर एक इंसान का यही होता है कि इंसान जब कोई ख्वाब देखता है कुछ करने के लिए, कुछ बनने के लिए, कुछ करने के लिए, तो वो अपने
गोल सेट करता है और फिर उन गोल्स जो वो सेट करता है उसके पीछे एक प्लानिंग होती है कि अब ये चीज प्लान की, ये चीज प्लान की, और फिर वो उसको इम्प्लीमेंट करता है, और फिर जब वो इम्प्लीमेंट करता है तो फिर उसके रिजल्ट्स आते हैं उसके पास। तो फिर वो देखता है वहां पे कि क्या जो मैंने गोल सेट किए थे वो अचीव हुए या नहीं हुए। आपकी पूरी लाइफ ऐसे ही चलती है ना, आपका लाइफ का सर्कल डेवलपमेंटल अगर हम बात करें तो यही है कि आप किस तरह इंसान डेवलप होता है, किस तरह चीजें डेवलप होती हैं। अगर फर्ज करें कि जी मैंने कोई एक जो है वो लाइक एक ग्लास बनाना है मुझे, तो मैं एक पहले अपना एक ऑब्जेक्टिव सेट करूंगा कि मैंने एक ग्लास बनाना है, किस तरह का ग्लास होना चाहिए, उसके लिए फिर मैं प्लानिंग करूंगा, वो प्लान करने के बाद फिर मैं उसको एग्जीक्यूट करूंगा, उसको उसके अंदर जो प्लान होगा उसको इम्प्लीमेंट करूंगा, और फिर मेरे पास रिजल्ट आएगा कि हाँ यार ये गिलास मैंने बना दिया। लेकिन क्या ये गिलास जो मैंने बनाया था, ये गिलास जो मैंने गोल सेट किया था, कि उस जैसा है या नहीं है? देन वी गो फॉर इवेल्युएशन, देन वी गो फॉर इवेल्युएशन, कि पहले आपने अपने गोल सेट करने, फिर उसके बाद आपने जो है वो अपना प्लान बनाना है, फिर उस प्लान को इम्प्लीमेंट करना है, फिर उसके रिजल्ट्स आने, एंड देन वी हैव टू इवेल्युएट। इवेल्युएट क्या है, अगर इफ एनीवन इज फ्रॉम एजुकेशन सेक्टर तो उसको पता होगा कि ब्लूम्स के अकाउंट हियर यू राफे, सो उसको पता होगा कि ओके महात तो उसको पता होगा कि जो है वो इवेल्युएशन जो है वो किस लेवल के ऊपर आती है। इफ यू नो अबाउट द ब्लूम्स टैक्सोनॉमी, तो ब्लूम्स टैक्सोनॉमी को हम लोअर ऑर्डर थिंकिंग होती है और एक हायर ऑर्डर थिंकिंग होती है। वी स्टार्ट लर्निंग, स्टार्ट कहां से होती है? लर्निंग स्टार्ट फ्रॉम लोअर ऑर्डर थिंकिंग, कि सबसे पहला लेवल क्या है लर्निंग का? पहला लेवल है नोइंग, ठीक है ना, पहला लर्निंग का लेवल है नोइंग। कि मैंने आपको एक ये मोबाइल फोन दिखाया और आपने जिंदगी में अगर ये कभी नहीं देखा था, एंड देन आई सेड दिस इज सेल फोन, तो वो सेल फोन क्या होगा? कि जी सेल फोन जो है वो आपका एक स्कीमा, अगर आपने थोड़ा सा पढ़ा हो पियाजे को, अगर किसी ने पढ़ा हो तो उसको स्कीमा थ्योरी पता होगी, कि आपने जैसी मोबाइल फोन इसका नाम लिया, आपने इसकी शक्ल देखी, आपके ब्रेन के अंदर इसका नाम और इसकी जो भी इसका इसकी फिजिकल फीचर्स हैं या जो नजर आ रहा है आपको इसकी एक पिक्चर, वो स्कीमा जो है वो आपके ब्रेन के अंदर चिप के सूरत में फिट हो गया जाके, तो वो स्कीमा जो है वो फिर आप जब दोबारा कहीं पे कोई और इसी जैसा देखेंगे तो आप कहेंगे ओके दिस इज मोबाइल, तो आपका वो रिकॉल हो जाएगी मेमोरी। तो इसी तरह से हमारे यहाँ जो हमारे जो स्पेशल बच्चे होते हैं उनके अंदर प्रॉब्लम रिटेंशन ऑफ मेमोरी का होता है, जिसको हम आगे मजीद डिस्कस करेंगे कि वो सही। तो इसका मतलब ये कि जहां पे आपका स्कीमा बनके सेव होता है, ओके, तो वो आई थिंक पार्ट ब्रेन का सही तौर पे काम नहीं कर रहा होता, मेमोराइजेशन जो है वो थोड़ी सी स्लो होती है, जिसकी वजह से बच्चे जो हैं, जो स्पेशल बच्चे हैं, वो उसको मेमोराइज नहीं कर पा रहे होते। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं उस पर भी हम डिस्कस करेंगे थोड़ा सा आगे जाके। तो इसी तरह से ये मैं लर्निंग के लेवल्स आपको बता रहा था कि ये अंडरस्टैंडिंग और पहले नोइंग एंड देन अंडरस्टैंडिंग, फिर आपने अंडरस्टैंडिंग, अच्छा ये इससे फोन पे हम बात करते हैं, वी कैन टॉक विद अदर पीपल इवन इफ दे आर फार वेरी फार अवे फ्रॉम अस, वी स्टिल वी कैन टॉक विद देम, तो हम उनके साथ बात कर सकते हैं थ्रू दिस मोबाइल। तो अब क्या हुआ, अब आपकी अंडरस्टैंडिंग, अब आपकी पहले तो आपको पता था ये सिर्फ मोबाइल है, अब आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ी, एंड देन यू आर ऑन द सेकेंड लेवल ऑफ लर्निंग विच इज अंडरस्टैंडिंग, कि आपने जो है वो उसको समझ लिया कि अच्छा यार ये मोबाइल फोन है, इससे हम बात भी कर सकते हैं, इसमें और भी पिक्चर्स भी हम खींच सकते हैं और जो भी इसके फीचर्स हैं, देन यू अंडरस्टैंड अबाउट द मोबाइल। तो सेकंड लेवल लर्निंग का होता है अंडरस्टैंडिंग, फिर उसके बाद आप अगले लेवल के ऊपर जाते हैं, एंड देन द थर्ड लेवल इज अप्लाइंग। तीसरा लेवल लर्निंग का क्या है, कि जो भी कुछ आपने नो किया और जो भी कुछ आपने अंडरस्टैंड किया, देन यू अप्लाई दोज नॉलेज। अब क्या अप्लाई कैसे होगा, आपने जी मोबाइल फोन खोला, उस पर नंबर मिलाए, फोन पे बात की आपने किसी अपने फ्रेंड के साथ, ओके एप्लीकेशन इज देयर,
आपने उसको अप्लाई कर दिया, फिर उसके बाद अगला लेवल होता है आपका एनालाइज, आप उसको एनालाइज करते हो, ठीक है, आपकी तमाम इंफॉर्मेशन एंड एप्लीकेशन उसको यू एनालाइज कि अच्छा है इसके ये फीचर्स हैं, ये मोबाइल ऐसा है, ये मोबाइल वैसा है, आपने एक दूसरा मोबाइल भी देखा, अच्छा इसमें ये चीज है, इसमें ये नहीं है, तो देन यू आर एनालाइजिंग, आप क्या कर रहे हैं, आप उसको एनालाइज कर रहे हैं, तो ये फोर्थ लेवल ऑफ लर्निंग है। एंड देन द फिफ्थ लेवल दैट इज इवैल्यूएटिंग, ठीक है ना, ये इवैल्यूएशन आ गई आपकी। एनालाइज के अंदर आप असेस भी करते हैं, ठीक है ना, आप अपनी एप्लीकेशन को असेस कर रहे होते हैं बेसिकली, और इवैल्यूएशन के अंदर यू मेक जजमेंट, मैंने यार ये गिलास बनाया था जो ऑब्जेक्टिव सेट किए थे, ये गिलास वैसा नहीं बना, दिस इज माय जजमेंट, एंड जजमेंट इज डायरेक्टली रिलेटेड टू इवैल्यूएशन, इवैल्यूएशन के साथ जो है वो जजमेंट रिलेट करती है आपकी, कि जो गोल्स जो ऑब्जेक्टिव्स आपने सेट किए थे आप वो अचीव नहीं कर पाए, या अगर बन गया तो ओके इट इज द सेम वेरी गुड, या आपने बहुत सारे मोबाइल फोन देखे और उसके बाद आपने कहा कि ओके आईफोन इज द बेस्ट, दिस इज योर जजमेंट फ्रेज, ये आपका जजमेंट का फ्रेज है कि आईफोन इज द बेस्ट, क्यों, क्योंकि आपने पहले देखा आईफोन क्या होता है, फिर आपने जाना आईफोन क्या होता है, फिर आपने अप्लाई किया, यूज किया, फिर उसके बाद आपने एनालाइज किया उसको डिफरेंट फोन के साथ, सारी चीजें करने के बाद आपने एक जजमेंट पास की कि नहीं यार आईफोन इज द बेस्ट। So this is the fifth level of learning. उसके बाद finally हम जहां तक हम पहुंचते हैं और जहां तक हमारी कोशिश होती है कि हमारे बच्चे पहुंचे, that is creativity, creative. The sixth and the final level of learning, कि हमारा बच्चा कितना creative है. And music is a creative form. टोटली क्रिएटिव, तो जो बच्चा अगर म्यूजिक सीखता है, कोई इंस्ट्रूमेंट सीखता है, तो दैट मीन ही इज ऑन द टॉप, कि वो क्रिएटिव है बच्चा, क्योंकि जब कोई नई ट्यून कंपोज कर रहा है दैट मीन ही इज क्रिएटिंग समथिंग और शी इज क्रिएटिंग समथिंग, तो क्रिएशन कब आती है, जब आप पिछले तमाम लेवल से गुजर चुके होते हो, तो हमें अपनी लर्निंग को और हमें अपने बच्चों की लर्निंग को वी हैव टू स्ट्रक्चराइज, हमें अपने बच्चों के लिए जो कुछ हम बच्चों को सिखा रहे हैं, चाहे हमारे अपने नॉर्मल बच्चे हों चाहे हमारे स्पेशल बच्चे हों, अगर उनमें कोई कमी भी है तो उनके लिए उनके हिसाब से स्ट्रक्चर्ड एक प्रोग्राम बनेगा, और फिर हमने कोशिश करनी है कि लर्निंग को स्टार्ट कहां से करना है, नोइंग एंड अंडरस्टैंडिंग से स्टार्ट करते हुए उसको हमने क्रिएटिविटी के लेवल पे लेके जाना है। सो देन वी हैव टू सेट अवर ऑब्जेक्टिव्स एंड अवर गोल्स। गोल्स क्या होते हैं, लॉन्ग टर्म होते हैं, गोल्स जो होते हैं वो आपके हमेशा लॉन्ग टर्म गोल्स होते हैं, लेकिन जो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं या जिसको हम लर्निंग आउटकम्स कहते हैं वो शॉर्ट टर्म होते हैं, और अटेनमेंट टारगेट जो होते हैं वो मिड टर्म होते हैं, कि फर्ज करें हमने 6 महीने के टारगेट सेट किए, तो दोज आर द अटेनमेंट टारगेट्स विच वी आर सेटिंग फॉर आवर स्टूडेंट्स ऑफ आवर चिल्ड्रन। अगर हमने कोई शॉर्ट टर्म के जी हमने 1 महीने के अंदर 4 सेशन में हमने ये अचीव करना है, हमने ये सेट किया, तो देन वी आर सेटिंग द लर्निंग आउटकम्स ऑफ दीज 4 सेशंस जो सेशंस हमने करने हैं। फिर उसके बाद लॉन्ग टर्म आपके गोल्स होते हैं कि यार मेरा बच्चा जो है वो इंडिपेंडेंट हो जाए, मेरा बच्चा म्यूजिक प्ले करने लगे, या मेरा बच्चा जो है उसकी राइटिंग खुद से क्रिएटिव राइटिंग करने लगे, खुद से मजमून लिखने लगे, व्हाटएवर जो भी कुछ आपके गोल्स आप चाहें सेट करना, तो दोज आर लॉन्ग टर्म। उसके लिए फिर पूरी प्लान आपको करना होती है, अपना पूरी आपने प्लानिंग करनी होती है किस तरह से जो है वो आपने बच्चों को लेके चलना है अपने। सो आई हैव अ क्वेश्चन। श्योर। हमने गोल सेट कर लिए, हमें पता चल गया कि बच्चा क्रिएटिव है और क्रिएटिविटी की उस लेवल तक वो पहुंच चुका है, हमने गोल्स भी सेट कर लिए हैं, बच्चा स्पेक्ट्रम पे है, और फॉर इंस्टेंस अगर बच्चे को ऑडिटरी सेंसरी ओवरलोड है, इन दैट केस हम उसकी म्यूजिक थेरेपी कैसे करते हैं कि ज़्यादा उसे स्टिमुलेशन भी ना मिले ऑडिटरी
और वो ओवरलोड भी ना हो, वो अनकंफर्टेबल जोन में भी ना जाए, लेकिन उसको म्यूजिक थेरेपी में क्रिएटिविटी भी है. हाउ डू यू डील विद पीपल लाइक दैट? देखिए उसमें होता ये है कि आप देखें, हर क्लाइंट आपका जो है, हर बच्चा एक डिफरेंट है, ठीक है ना. उसके डिफरेंट जो है वो हम कहना चाहिए कि आप जब उसको असेस करते हैं तो डिफरेंट प्रॉब्लम्स भी उसमें आती हैं और डिफरेंट उसकी जो है वो जिसको कहना चाहिए कि उसके पॉजिटिव पॉइंट्स अलग होते हैं, नेगेटिव पॉइंट्स अलग होते हैं. तो वो हर हर बच्चे का एक डिफरेंट होता है. तो अगर इस तरह के बच्चे हों तो उनको देखें, सबसे पहली चीज तो ये है कि इट शुड बी स्टूडेंट सेंटर्ड, ठीक है ना. शुड बी स्टूडेंट सेंटर्ड. जब आप अपने सेशन को क्लाइंट सेंटर्ड कर देंगे, आप अपने तौर पे कुछ थोपना नहीं चाहेंगे उसके ऊपर, देन यू विल सक्सीड. सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है. अगर वो करना चाह रहा है, अगर उसको वो कानों में नहीं चुभ रही आवाज, गो हैड उसके साथ जब तक वो चाह रहा है करें. लेकिन जब वो चीखे मारता है, उसको बुरी लगती है वो साउंड, स्टॉप इट. कोई जरूरत नहीं है, कुछ और, कोई और एक्टिविटी प्लान कर लें उसके साथ, उसके साथ कोई और एक्टिविटी प्लान कर लें. इट इज नॉट नेसेसरी. और फिर हम म्यूजिक के अंदर स्पेशली इन बच्चों को जो है वो हाई फ्रीक्वेंसी तंग करती हैं, ठीक है ना. ऑटिस्टिक बच्चों को हाई फ्रीक्वेंसी तंग कर रही होती हैं. तो उसके अंदर हमारे पास बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट, बहुत सारी चीजें ऐसी भी होती हैं जो कि लो फ्रीक्वेंसीज की होती हैं, बेस ड्रम्स होते हैं, बहुत सारे और चीजें होती हैं. आप उनसे एक्टिविटीज करा सकते हैं. अगर वो उसको टॉलरेट नहीं कर पा रहा है उस फ्रीक्वेंसी को बच्चा, तो आप लो फ्रीक्वेंसी के ऊपर आ जाएं. उसकी टॉलरेंस देखे कहां तक है, जहां तक वो टॉलरेट करता है, और फिर उसको आहिस्ता आहिस्ता इंप्रूव करने की कोशिश करें. ऐसा नहीं है कि आपने आपका आपने गोल वही सेट करना है कि यार ये जो है ना बारीक से बारीक आवाज को टॉलरेट कर पाए, शार्प से शार्प आवाज को ये प्रोसेस कर पाए, इसका ब्रेन, और कोई मसला ना हो. तो ये चीज जो है वो आपने सेट करनी है अपनी गोल. तो उसके लिए जाहिर है इट्स नॉट अ डे और टू और अ मंथ और अ ईयर्स वर्क, इट्स अ वेरी लॉन्ग जर्नी. आप सबको पता है. अब मैं मुझे ऑटिज्म पे बताने की किसी को जरूरत नहीं है, क्योंकि सबको पता है. सब आजकल माशाल्लाह से सारे पेरेंट्स जो है वो रिसर्च करते हैं, उनको पता है कि जाहिर है हम डिसऑर्डर को कभी भी जो है वो हील नहीं, वो नहीं कर सकते. आप उसको खत्म नहीं कर सकते कभी भी. कुछ ना कोई, कोई ना कोई, कोई ना कोई फीचर जो है वो सारी लाइफ जो है वो रहता है इंसान के अंदर, ठीक है ना. लेकिन हमारा काम क्या है कि हम अपने गोल्स सेट करें और इस हिसाब से करें कि जो कि एक तो रियल. आई विल अनाउंस वन कोर्स. अगर आप लोगों में से कोई ज्वाइन करना चाहे तो देन वेलकम. एंड आई एम होपिंग टू गिव a good huge discount to the autism resource people, unke liye khas taur pe, because I'm also a music educationist. I'm working with the largest schooling system of Pakistan. Unke liye main unka skill based curriculum, Pakistan ka made in pehla international standard curriculum music ka maine banaya hai, jisme totally it is skill based and goal oriented. तो वो इसके अलावा मैं स्पेशल बच्चों के लिए आईपी के ऊपर काम करता हूँ और बना बना के जिन लोगों को चाहिए, खास तौर पे म्यूजिक एंड प्ले एंड आर्ट. मैं क्रिएटिव आर्ट्स थेरेपी के ऊपर काम कर रहा होता हूँ, म्यूजिक प्ले एंड क्रिएटिव आर्ट्स के ऊपर. तो उनके लिए प्लान किस तरह से जो है करना, क्योंकि हमारे यहाँ देखें टू बी ऑनेस्ट मैं क्यों पीछे हटा. आई डिड माई सर्टिफिकेशन इन म्यूजिक थेरेपी इन 2001 and 2, ठीक है. उसके बाद आई थिंक 2004 में मैं पाकिस्तान वापस आ गया था इंग्लैंड से. उसके बाद जो है मैंने जब यहां अपना काम स्टार्ट किया, तो मैंने सीरियसली, मैं आपको बता रहा हूं 2004 and 2005 की बात, कि जब मैंने काम स्टार्ट किया एंड आई रोट वन आर्टिकल इन डॉन न्यूज़पेपर, देन नादिया खान होस्ट जो थी उस वक्त, आई थिंक ARY न्यूज से आती थी या कहीं से, नादिया खान, तो शी इन्वाइटेड मी इन नादिया खान शो. उसके बाद मुझे इतने लोगों ने अप्रोच किया एंड देन आई स्टार्टेड वर्किंग विद म्यूजिक थेरेपी. मैंने म्यूजिक थेरेपी स्टार्ट कर दी थी एंड देन आई वाज वर्किंग विद, अगर कुछ लोग, आई एम फ्रॉम कराची, आई एम नाउ मूव टू लाहौर बिकॉज ऑफ माय जॉब इन द स्कूल. तो मैं तकरीबन 7 साल से यहाँ लाहौर में हूँ. बिफोर दैट आई वॉज इन कराची, और इंग्लैंड के बाद फिर मैं अमेरिका चला गया था. वहाँ से फिर मैंने बोनी मेथड ऑफ गाइडेड इमेजरी BMGIM का किया, जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे.
तो देन आई केम बैक, और फिर मैंने जब काम स्टार्ट किया तो मुझे इतनी हिंड्रेंसेज आई, आप यकीन नहीं करेंगे कि मतलब मेरा काम करना नामुमकिन सा हो गया था। पहले तो जी म्यूजिक म्यूजिक हराम है, म्यूजिक ये है और वो है, और आप किन चक्करों में पड़ गए और आप इस तरह से। और फिर उसके बाद जो प्रोफेशनल जो जेलसी एक होती है ना, और वो चीज़ें वो इतनी ज़्यादा मैंने फेस की कि देन आई रियलाइज कि नहीं यार, मुझे कोई जगह ज्वाइन कर लेनी चाहिए और स्टॉप वर्किंग विद म्यूजिक थेरेपी। Sunil sir, we are actually you are working. My question is, or second question is, can you please share any success story with us? कि एक बच्चा आपके पास आया हो जो कि non-verbal है, जो बात नहीं कर सकते हैं। हाँ, बिल्कुल मैं करूँगा, बिल्कुल करूँगा मैं शेयर। I was working in Maisha Memorial, Karachi. अगर किसी को पता हो जो कराची में रहता हो, तो Maisha Memorial जो है उनका एक स्पेशल बच्चों का पूरा सेक्शन है, स्कूल भी उन्होंने बनाया हुआ है। तो कुछ अरसे मैंने वहाँ पे काम किया, कुछ अरसे ही मैंने किया, नॉट मच। कुछ अरसे मैं वहाँ जाके बैठता था एज ए कंसल्टेंट म्यूजिक थेरेपिस्ट। तो वहाँ पे मैं बैठ के देख रहा था कुछ, तो मेरे पास कुछ बड़े भी बच्चे आते थे, मतलब एक हमारे क्रिकेटर, फॉर्मर क्रिकेटर वसीम बारी, उनका बेटा मेरे पास आता था म्यूजिक थेरेपी के लिए। इसके अलावा और भी आते थे। तो एक एक बच्चा सिर्फ ड्यूरिंग द असेसमेंट, मैं आपको बताता हूँ, बिकॉज असेसमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट। हम प्री इंटरवेंशन असेसमेंट करते हैं म्यूजिक थेरेपी के अंदर, इसका जिक्र मैं आगे भी करूँगा। अभी आपने सवाल कर लिया है तो मैं जवाब दे देता हूँ कि बिल्कुल नो रिस्पॉन्स। उस बच्चे का नाम मुझे उसकी मदर ने बता दिया, मदर वॉज विद मी ड्यूरिंग द असेसमेंट पीरियड, वो वहाँ पर मौजूद थी। मैंने उस बच्चे का नाम पुकारा, सारी चीज़ें की, इंस्ट्रूमेंट में कीबोर्ड प्ले किया, मैंने थोड़ा सा गिटार प्ले किया, और वो सारी चीज़ें उसको अट्रैक्ट करने की मैंने कोशिश की कि किसी तरह से जो है वो आई कॉन्टैक्ट दे मुझे, और किसी तरह से जो है हम एक रिलेशनशिप डेवलप करें। तो लेकिन वो मतलब मेरा पूरा सेशन चला गया ऐसे ही, मतलब उसने मुझे कोई कुछ भी नहीं कहा, वो सिर्फ उछलता कूदता रहा। एंड ही वॉज सेल्फ एब्यूजिव बिहेवियर था उसका, काट भी रहा था अपने आप को, और वो सारी चीज़ें। तो वो बहरहाल पहला सेशन ख़त्म हो गया, वो चला गया। एंड देन उसके बाद फिर दूसरे सेशन में मैंने उनकी मदर को कहा आफ्टर फ्यू डेज के आप इसको दोबारा लेके आए, दोबारा असेस करते हैं। तो उसके बाद जब मैं असेस कर रहा था, एंड देन उसी तरह से नो रिस्पॉन्स काफ़ी देर तक। सो देन व्हाट आई डिड के इफ़ यू नो अबाउट द सिम्बल्स इन ड्रम सेट, एक ड्रम सेट जो होता है उसके अंदर सिम्बल एक जो होती है वो मेटल प्लेट होती है बड़ी सी, जिसको अगर हम हिट करते हैं स्टिक से तो उसमें छन करके बहुत तेज आवाज आती है। तो लिटरली मैं थोड़ा सा जो है वो डिस्टर्ब भी हो गया था कि ये दूसरा सेशन है और ये कोई रिस्पॉन्स ही नहीं दे रहा, कोई आई कॉन्टेक्ट नहीं दे रहा। तो मैंने जोर से गुस्से में आके वो सिंबल को स्टिक से छन करके प्ले किया। तो जैसे ही मैंने वो सिंबल प्ले किए तो ही लुक्ड एट मी ना, उसने मेरी तरफ देखा। और फिर उसके बाद वो थोड़ी देर वहीं खड़ा रहा, और थोड़ी देर बाद वो चलता हुआ मेरे पास आया। ये बिल्कुल फ्यू मिनट्स की बात है, मतलब वो डेढ़ दिन से मुझे बिल्कुल कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा था, और सिर्फ मैंने सिंबल प्ले की और वो रुका, देखा, उसने मेरे पास आया और फिर वो मेरे पास आके खड़ा हो गया। फिर वो उसको उसने सिंबल को हाथ लगाया, उसको देखा, मैंने फिर स्टिक से उसको प्ले किया सिंबल को। मैंने इंटेंसिटी कम रखी अब मैंने, लेकिन आप जाहिर है कि उसकी आवाज जो है वो इको होती है, तो वो उसी तरह से गूंज रही थी उसकी आवाज़, तो वो उससे खुश हुआ। एंड देन मैंने फिर स्टिक उसके हाथ में थमा दी, एंड देन ही प्लेड हिमसेल्फ। तो मतलब वो एक आइस ब्रेकर था बहुत ज़बरदस्त किस्म का। वो सिर्फ तो बाज़ दफ़ा इस तरह से होता है हमारे थेरेपी सेशन में भी कि हमें रिजल्ट्स नहीं मिल रहे होते, कोई चीज़ नहीं मिल रहे होते, लेकिन कोई भी चीज़ अचानक से क्लिक कर जाती है आपके दिमाग में कि आपने अगर ये मूव ले लिया तो शायद जो है वो कुछ इम्प्रूवमेंट आ जाए कुछ। तो फिर वो दिन था, और उसके बाद आई थिंक विद आफ्टर 4 सेशंस उसकी माँ ने फिर जो है वो, उसकी माँ बाहर बैठती थी और सिर्फ मेरे साथ उसका इतना अच्छा, बिकॉज द फर्स्ट थिंग इज टू मेक द रिलेशनशिप। सबसे पहले क्लाइंट थेरेपिस्ट का जब तक रिलेशनशिप नहीं डेवलप होता आप थेरेपी नहीं कर सकते। कोई भी और भी लोग यहाँ थेरेपिस्ट बैठे होंगे उनको भी पता है ये बात सारी कि द फर्स्ट थिंग इज टू डेवलप रिलेशनशिप। सो द फर्स्ट थिंग वट वी डू इन म्यूजिक थेरेपी इज टू डेवलप अ रिलेशनशिप, RDI, रिलेशनशिप डेवलपमेंट इंटरवेंशन से हम स्टार्ट करते हैं अपनी थेरेपीज को, ठीक है ना। उसके बाद फिर आप जब आपका एक अच्छा रिलेशनशिप अपने क्लाइंट से बन जाता है तो देन यू कैन डू एनीथिंग, और वो आहिस्ता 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 इम्प्रूवमेंट आती है। और फिर जाहिर है कि ऑटिस्टिक बच्चों के अंदर बहुत
टाइम लगता है। अगर लोग समझते हैं कि जी ये साल भर में या 6 महीने में बच्चे में ये इम्प्रूवमेंट आ जाएगी, नहीं, इस तरह नहीं होता। ना हम किसी से, और भी थेरेपिस्ट होंगे, सबको पता होगा कि कोई गारंटी नहीं देता कि इसमें ये इम्प्रूवमेंट इतने दिन में आ जाएगी, ठीक है ना। और फिर दूसरी एक चीज जिसकी वजह से मैंने काम छोड़ा था वो ये थी कि हर कोई अपना अपना काम कर रहा था, ठीक है। अब वो कुछ बच्चों की मदर्स आती थी मेरे पास, बच्चे भी लाती थी, सब कुछ था, लेकिन जो है वो मेरे बाद स्पीच थेरेपिस्ट के पास जा रहा है, फिर उसके बाद वो ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट के पास जा रहा है, फिर उसके बाद स्पेशल एजुकेटर के पास जा रहा है, फिर आईआईटी पे काम हो रहा है। उस बच्चे को पागल कर दिया, एक नॉर्मल बच्चे के साथ इतना काम करेंगे तो वो पागल हो जाएगा। यार आप लोग क्या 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 कर रहे हो बच्चों के साथ, और फिर आपस में देर इज नो कोऑर्डिनेशन। पेरेंट्स को भी नहीं पता कि स्पीच थेरेपिस्ट क्या करा रही है या करा रहा है, ऑक्यूपेशनल थेरेपी में क्या हो रहा है दे डोंट नो। ऑक्यूपेशनल वाले को नहीं पता कि स्पीच वाला किस एरिया पे काम कर रहा है, स्पेशल एजुकेशनिस्ट जो बैठा हुआ है उसको नहीं पता कि मैंने आईपी पे अब किस चीज पे काम शुरू करना है। अब यार आप मुझे एक नॉर्मल सी बात मुझे बताओ, मैं आप चार लोग अगर बैठे हुए हो, नॉर्मल लोग, आप चार लोग बैठे हुए हो और मैं कहूं कि यार प्लीज कैन यू फिल दिस ग्लास, अच्छा जी आप, फिर मैंने दूसरी से कहा कि यार आप ये कर दो, तीसरी से कहा कि आप ये भी कर दो, फिर चौथे से कहा कि अच्छा आप ये भी कर दो, तो अब आप लोगों को जब मैं एक ही आदमी को मैं एक ही वक्त में उसको रोक रोक के चार मैसेजेस दे रहा हूँ और चार डिफरेंट लोगों को चार चार डिफरेंट मैसेजेस दे रहा हूँ, तो वो 16 मैसेजेस जमा हो गए और वो बच्चा पागल हो गया बिल्कुल। उसको तो जाहिर है जो सही होना था वो भी और वर्स होते गए बच्चे, जो बच्चों के केसेस वर्स्ट होते हैं उनकी यही वजह होती है कि हम सही डायरेक्शन में काम नहीं कर रहे होते, हमारा आपस में कोऑर्डिनेशन नहीं होता। मैं जिस वक्त काम करता था माशा के अंदर तो मेरा ये जरूर होता था कि मुझे प्लीज बताएं कि आप और कौन कौन से थेरेपिस्ट के पास जा रहे हैं और वो किस एरिया में काम कर रहा है। तो कोलैबोरेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट। अगर फर्ज करें कि उन चारों थेरेपिस्ट बैठे या चारों लोग बैठे हुए हैं और मैं उनमें से आप में से किसी एक को कहूं कि यार आप प्लीज उठें और हम सबको पानी पिला दें, तो आपने जाना है जग और गिलास भरना है और सबको पानी पिला देना, हो गया काम सबका। तो अगर हम आपस में कोऑर्डिनेट करके करें कि यार इस एरिया के अंदर हम काम कर रहे हैं, खेचातानी ना हो, आपस में कोऑर्डिनेशन हो, तो बच्चों में इंप्रूवमेंट ज्यादा आएगी या कम, आप खुद बताएंगे। Obviously, ज़्यादा आएगी। So, Elsa, what is the ideal duration of music therapy and for how many days? Twice a week हम plan करते हैं start में, twice a week, और उसके बाद जो है वो duration तो it depends on your objectives के आपने कौन सा objective, आप जब ज़ाहिर है पहले आप असेसमेंट करते हैं, असेस करते हैं बच्चे को, उसके बाद आप सेट करते हैं उसकी टाइमिंग, सेट करते हैं, प्लान करते हैं और फिर उसके बाद फिर एग्जीक्यूट करते हैं, तो उसके बाद फिर आप इवेल्युएट करते हैं कि वो रिजल्ट या आपने ऑब्जेक्टिव अचीव किया है या नहीं किया। अगर नहीं किया तो फिर उसको जाहिर है आगे सेशन करने हैं, तो आप ये नहीं कह सकते कि जी किसी भी एक ऑब्जेक्टिव, एक इनिशियल टाइम तो हम जरूर सेट करते हैं कि यार फर्ज करें हमने बच्चा बिल्कुल ही आई कॉन्टैक्ट नहीं दे रहा, उसका बिहेवियर डिस्टर्ब है और वो उसको हमने मैनेज करना है, तो उसकी मैनेजमेंट के लिए हम स्टार्ट करेंगे तो हम 16 वीक्स का टाइम देंगे पेरेंट्स को कि हमारा ये ऑब्जेक्टिव है और इसको हमें 16 वीक का टाइम में हम उसके बाद इवेल्युएट करेंगे कि हम कहाँ पहुंचे, ठीक है ना। तो हम एक 16 वीक का इनिशियल पीरियड होता है जो कि हम देते हैं, उसके बाद फिर ये सालों, मतलब मैं अभी आपसे एक वीडियो भी शेयर करूंगा, आपको मजा आएगा वो वीडियो देख के भी, कि वो बच्चा छोटा सा था और बड़ा हो गया था और उसकी आप इंप्रूवमेंट देखिए कहां से। तो कंटिन्यूटी इज इंपॉर्टेंट। अगर आप जो है कि नहीं यार ये तो बिल्कुल को फायदा ही नहीं हो रहा, कुछ भी नहीं हो रहा, ऐसा नहीं है, किसी भी थेरेपी का, किसी भी प्लान का फायदा जरूर होता है, ऐसा नहीं है कि ना हो रहा हो किसी भी चीज का फायदा, फायदा जरूर होता है, टाइम जरूर लगता है और टाइम जो है वो खासतौर पर स्पेशल बच्चों के लिए हम फिक्स नहीं कर सकते, टाइम को फिक्स हम नहीं कर सकते। हम इनिशियल तो हम टाइम सेट कर सकते हैं विद आवर ऑब्जेक्टिव्स कि हमारा ये ऑब्जेक्टिव है और इसके लिए इतना टाइम है, उसके बाद अगर वो नहीं हुआ फिर इसका मतलब है कि मजीद टाइम देना है आपको उसमें, फिर आपको आखिर में
आपको बच्चे का, बच्चे की साइकी का, बच्चे का सालों में जाके समझ में आता है बच्चा कि यार ये किस तरह का लर्नर है, ठीक है ना, ये लिसनर अच्छा है या इसको हम विजुअल एड्स के थ्रू ज्यादा अच्छा सिखा सकते हैं, तो किस तरह कैनेस्थेटिक है, किस तरह से इसको सिखाएं, ये चीजें इन स्पेशल बच्चों को समझने के लिए हमें टाइम चाहिए होता है। फिर उसके बाद आप उसी तरह से अपने अपनी प्लान करते हैं, सारी अप्रोच, अपनी टेक्निक्स, अपने प्लान को एग्जीक्यूट करते हैं। अच्छा, समवन इज आस्किंग कि हम क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो आकाश साहब अपना अपना माइक अनम्यूट करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं। एंड आई रिक्वेस्ट यू सुहेल साहब कि आफ्टर दिस क्वेश्चन यू कैन प्ले दैट वीडियो जो आप हमें दिखाना चाहते हैं। जी, मैं बस थोड़ा सा एक दो चीजें और बता दूं उसके बाद। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम आकाश। अच्छा जी सर, मैं प्रोफेशनल पियानिस्ट हूँ और तकरीबन 12 साल से डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स में टीच भी कर रहा हूँ, और मेरे साथ भी तकरीबन 5 to 6 ऐसे स्टूडेंट्स आए हैं जो कि स्पेशल थे। सर, मेरा क्वेश्चन ये है कि मैं जब पियानो प्ले करता हूँ तो बच्चे बहुत अट्रैक्ट भी करते हैं, काफ़ी टाइम पे बच्चों ने गुस्सा भी किया, अट्रैक्ट नहीं हो पाए, वो टाइम लेते हैं काफ़ी जैसे आपने बताया। सर, मैं पूछना चाह रहा था कि इज देयर एनी स्पेसिफिक स्केल और राग, लाइक कि कोई ऐसा राग या ऐसा स्केल है स्पेशल, लाइक अभी तो मैंने जहाँ तक खुद एनालाइज किया सर, उसमें ये है कि जो मेजर स्केल्स हैं, स्पेशली मेजर स्केल्स में मैं जब प्ले करता हूँ तो बच्चे बड़ा स्मूथली जब प्ले किया जाता है बच्चे अट्रैक्ट करते हैं। सर, एक बार ऐसा हुआ कि बच्चा था बहुत स्पेशल था, बहुत कम बोलता था, बहुत कम, लेकिन सर उसको जब एक लेसन लाइक फरेलीस सिम्फनी जब मैंने उस बच्चे को प्ले, मैंने खुद प्ले की, तो जब मैंने उसे कहा कि बेटा ये आप प्ले कर सकते हो, आओ मैं आपको बताता हूँ, सर लिटरली उस बच्चे ने ना तो मेरे से सीखी ना कुछ, वो बच्चा फौरन से पियानो पर आया और बिल्कुल मेरी तरह प्ले करने लग पड़ा, जिसको बिल्कुल हाउ नो नहीं थी। सर, ये वाकई एक हीलिंग है म्यूजिक, तो मेरा क्वेश्चन सर ये था, मुझे गाइड कीजिएगा कि इज देयर एनी स्पेसिफिक स्केल। थैंक यू सर। आकाश, जरूरी नहीं होता, देखो बेटा हर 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 इंडिविजुअल एक डिफरेंट इंडिविजुअल होता है, ठीक है ना। हो सकता है कि किसी बच्चे को मेजर स्केल पसंद हो, तो किसी को हो सकता है पेंटाटोनिक ज्यादा पसंद आ जाए, उसके ऊपर वो ज्यादा उछलना कूदना शुरू कर दे, ठीक है ना। किसी को जो है वो कॉन्सोनेंट मेलोडी पसंद आ जाए, हो सकता है किसी को डिसोनेंट पे ज्यादा मजा आ जाए। म्यूजिक थ्योरी समझते हो आप, म्यूजिक थ्योरी पढ़ी भी है ना आपने, तो उसके अंदर आप डिफरेंट स्केल्स हैं, तो अब जाहिर है कि उसमें कोई हम किसी एक बच्चे के लिए हम नहीं कह सकते, या सारे बच्चों के लिए हम नहीं कह सकते कि नहीं यार मेजर स्केल से ये होगा। मैं वैसे भी मेजर स्केल की अगर आप इमोशनल आउटकम्स देखें तो हैप्पी है, ठीक है ना, तो उसकी एक वजह आप कह सकते हैं कि ये है कि मेजर स्केल जब आप प्ले करते हो तो वो साउंड जरा हैप्पीली साउंड करता है, तो जब वो हैप्पीली साउंड करता है तो वो ब्रेन उसको उसी तरीके से प्रोसेस करता है और बच्चा उस पर रिएक्ट करने की कोशिश करता है, तो इस वजह से मेजर स्केल जो है वो माइनर की बनिस्बत जो है वो ज्यादा काम करता है फॉर इंटरेक्टिंग विद चिल्ड्रन। आप जब इंटरेक्शन उनके साथ कर रहे होते हैं, उनको आप मुतवज्जा करने के लिए, ठीक है ना। लेकिन अगर फर्ज करो कि एक दो हाइपर एक्टिव बच्चा है, अगर फर्ज करो हाइपर एक्टिव बच्चा है, वो तो बैठ ही नहीं रहा, उछल कूद पूरी क्लास में, इधर से उधर ये चीज फेंकी वो ये किया, उसको कैसे कंट्रोल करोगे, उसके लिए मेजर स्केल तो और वर्स हो जाएगा, ठीक है ना। तो वो डिफरेंट सिनेरियो में हम डिफरेंट चीजें यूज करते हैं। कभी मौका मिला तो मैं आपको जरूर दोबारा से कुछ बताऊंगा। अच्छा जी, मैं थोड़ा सा आगे चलूंगा बस अब जल्दी जल्दी, क्योंकि एक घंटे करीब हमें होने वाला है, ऑलमोस्ट ना 50 मिनट्स हो चुके हैं। अच्छा जी, तो म्यूजिक थेरेपी सेशंस के अंदर जो म्यूजिक थेरेपी एस्टेब्लिश रिलेशनशिप विद क्लाइंट, सबसे पहले जो मैंने कहा रिलेशनशिप बनाते हैं, फिर उसके बाद जो हम काम कर रहे होते हैं डिफरेंट एरियाज में कर रहे होते हैं। अब आपने फिर ये देखना होता है कि जो है वो आपने जो है वो एक्सप्रेसिव और रिसेप्टिव कम्युनिकेशन पे काम करना है, उसकी मोटर डेवलपमेंट पे काम करना है, यू हैव यू वांट टू वर्क ऑन कॉग्निटिव डेवलपमेंट, सोशल एंड इमोशनल डेवलपमेंट, बिहेवियर मॉडिफिकेशन पे काम करना है कुछ, अगर बच्चा थोड़ा सा एकेडेमिक्स की तरफ है तो उसकी एकेडेमिक एनहेंसमेंट कैसे होगी, ठीक है, साइकोलॉजिकल अगर कोई इसको इश्यूज हैं तो वो कॉम्प्लिकेशन है तो वो कैसे होगा, उसके अगर उसमें सेल्फ स्टीम की कमी है तो वो कैसे होगी, तो ये तमाम जो एरियाज हैं आपके
ठीक है ना, उन तमाम एरियाज के अंदर म्यूजिक थेरेपी जो है वो काम कर रही होती है। अब पॉपुलेशन क्या है और कंडीशंस क्या क्या हम जिनके म्यूजिक थेरेपी जो है, ये द सेशन इज अबाउट म्यूजिक थेरेपी। तो मैं उसके बाद मैंने इसको ऑटिज्म से रिलेट किया, आगे चल के उसके ऊपर भी बात करेंगे, लेकिन थोड़ा सा म्यूजिक थेरेपी हम बता दें कि म्यूजिक थेरेपी कैन बेनिफिट चिल्ड्रन एडोलेसेंट एडल्ट्स एंड एल्डरली पॉपुलेशन विद मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ नीड्स। ठीक है ना, अगर किसी को मेंटल प्रॉब्लम है, किसी को कोई फिजिकल प्रॉब्लम है, या किसी को कोई हेल्थ की ही रिलेटेड इश्यूज हैं, जो भी कोई, तो उसके ऊपर काम होता है। फिर डेवलपमेंटल एंड लर्निंग डिसेबिलिटीज के ऊपर काम किया जाता है, चाहे वो बच्चा हो, बड़ा हो, यंग बच्चा हो, जो भी कोई। फिर ऑटिज्म, ADHD, डिसलेक्सिया, डिस्प्रेक्सिया, मेंटल रिटार्डेशन के भी बच्चे मेरे पास एक दो आए थे, और बल्कि मैंने कुछ केस हिस्ट्रीज ड्यूरिंग माई स्टडीज पढ़ी थी जिनके अंदर जो बिल्कुल ही, जिसको कहते हैं ना कि पागल हो जाते हैं लोग और बिल्कुल पागल खाने में दाखिल होते हैं, उनके साथ भी एक मैंने केस स्टडी पढ़ी थी बहुत जबरदस्त, कि वो किस तरह से था। वो अच्छा खासा मतलब 40-45 साल का आदमी था और वो उसके साथ एक म्यूजिक थेरेपिस्ट काम कर रही थी और वो बिल्कुल पागल हो चुका था, उसको पागल खाने में दाखिल करा दिया गया था और वो म्यूजिक थेरेपी उसके साथ करती थी। और फिर जाके उसने तकरीबन 8 साल के बाद वो बंदा पागल खाने से बाहर आ गया था, 8 साल उसकी म्यूजिक थेरेपी हुई थी। तो मेंटल रिटार्डेशन, डाउन सिंड्रोम, फिर ब्रेन इंजरीज, फिजिकल डिसेबिलिटीज, स्किज़ोफ्रेनिया, अल्जाइमर्स डिजीज, स्ट्रेस, एंग्जाइटी, पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर, इवन के कैंसर पेशेंट्स के साथ उनका सेल्फ एस्टीम, उनकी चीजें डेवलप करने के लिए, फिर हाइपरटेंशन, ब्लड प्रेशर कैसे कंट्रोल करना है, पेन मैनेजमेंट एंड अदर मेनी मेनी थिंग्स। तो मतलब हर एरिया में ही म्यूजिक थेरेपी काम करती है, और बहुत सारे केस स्टडीज भी हैं जो कि आपको मिल सकते हैं, जो कि आप पढ़ सकते हो। ठीक है ना, मैंने जो किया है स्पेशलाइजेशन वो इसी के अंदर किया था, चिल्ड्रन डायग्नोज विद डिफरेंट स्पेशल नीड्स, उनके साथ जो है वो मेरा रहा है ज्यादातर ताल्लुक, और उनके साथ जो है वो काम किया है। और सिर्फ म्यूजिक थेरेपी इज नॉट लिमिटेड टू द चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स, को जरूरी नहीं है कि सिर्फ स्पेशल नीड के ही बच्चों के साथ जो है वो आप म्यूजिक थेरेपी करें। इट्स टिपिकली डेवलपिंग चिल्ड्रन कैन ऑल्सो बेनिफिट फ्रॉम म्यूजिक थेरेपी, के जो भी डेवलपिंग बच्चा है उसको अगर हम एक स्ट्रक्चर्ड म्यूजिक का प्रोग्राम, देखें थेरेपी होती क्या, आप लोगों को तो पता ही होगा कि थेरेपी इज अबाउट एनी स्ट्रक्चर्ड प्रोग्राम, कोई स्ट्रक्चर्ड। अब आपको एंटीबायोटिक देता है, ड्रग थेरेपी आपकी चल रही है, तो आपको पता है कि जी 6-6 घंटे बाद या 8-8 घंटे बाद आपने 3 डोजेज लेनी है, तो वो एक स्ट्रक्चर बना के देता है, वो आपकी थेरेपी है। तो स्ट्रक्चर्ड प्रोग्राम जो है वो जरूरी है, चाहे वो नॉर्मल बच्चे हों, चाहे वो स्पेशल बच्चे हों, सबके लिए। तो वो उसके लिए फिर आपको म्यूजिक थेरेपी पढ़ी भी होनी चाहिए, उनको पता होना चाहिए कि म्यूजिक थेरेपी होती क्या है, कैसे काम करना है, किस तरह से करना है, तो वो इट इज इम्पॉर्टेंट। फिर उसके बाद हम बात करते हैं कि ये तो आपकी कंडीशंस हो गई और लोग हो गए कि किसके साथ हम कर सकते हैं, एंड देन म्यूजिक थेरेपी के अपने कितनी अप्रोचेस हैं और उनके कौन कौन से मॉडल हैं, उसके ऊपर हम बात करते हैं। सो वी हैव डिफरेंट मॉडल्स एंड अप्रोचेस डेवलप्ड स्पेसिफिकली फॉर म्यूजिक थेरेपी, और जिसमें वी कैन इंक्लूड एनालिटिकल म्यूजिक थेरेपी। अभी मैं सारी म्यूजिक थेरेपी के बारे में नहीं बताऊंगा आप लोगों को, क्योंकि उसमें मुझे बहुत सारा टाइम लग जाना है और हमारा ये सेशन तकरीबन 5.5-6 घंटे का चला जाएगा, तो इतना टाइम किसी के पास भी नहीं है। तो मैं थोड़ा थोड़ा सा सिर्फ जो मेरे जिनने मैंने स्पेशलाइज किया है, जिनसे मैंने काम किया सिर्फ उन्हीं के बारे में मैं थोड़ा थोड़ा सा बताऊंगा। तो सबसे पहले एनालिटिकल म्यूजिक थेरेपी होती है, इस पे मैंने काम नहीं किया। फिर उसके बाद सेकंड होती है इम्प्रोवाइजेशनल म्यूजिक थेरेपी, इस पे मैंने काम किया है। और उसके बाद है नॉर्ड ऑफ रॉबिन्स म्यूजिक थेरेपी, ये एक अप्रोच है क्रिएटिव म्यूजिक थेरेपी की, नॉर्ड ऑफ रॉबिन्स ने शुरू की थी। जिस तरह से मैं अगर आपको पहले इम्प्रोवाइजेशनल के बारे में बताता हूँ कि इम्प्रोवाइजेशनल म्यूजिक थेरेपी क्या होती है, कि आप जो है वो बच्चा और या क्लाइंट और थेरेपिस्ट का पहले रिलेशनशिप डेवलप करता है और फिर म्यूजिकल इम्प्रोवाइजेशन के ऊपर सारी चीजें डिपेंड करती हैं, कि अगर हम सिंगिंग कर रहे हैं या कोई इंस्ट्रूमेंट प्ले कर रहे हैं या कोई मेलोडी क्रिएट कर रहे हैं, रिदम बजा रहे हैं, सॉन्ग गा रहे हैं, व्हाटएवर, उसमें इम्प्रोवाइजेशन इज इम्पॉर्टेंट। सिर्फ ऐसे नहीं कि लकीर के फकीरों के जो सॉन्ग है वही गा दिया और सारा हो गया, नो, इम्प्रोवाइजेशन इज अबाउट क्रिएटिविटी। ठीक है ना,
तो वो इम्प्रोवाइजेशनल म्यूजिक थेरेपी जो है वो मैंने यूज की है, और स्पेशली विद ASD ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर, जिसमें इम्प्रोवाइजेशनल म्यूजिक थेरेपी काफी काम करती है, जिसके अंदर हम बहुत सारा म्यूजिक मेकिंग जो है वो हो रही होती है बच्चों के साथ। फिर उसके बाद नॉर्ड ऑफ रॉबिन्स पे मैंने काम किया है। ये म्यूजिक थेरेपी की अप्रोच है जो कि डॉक्टर पॉल नॉर्ड ऑफ अमेरिकन एक म्यूजिक थेरेपिस्ट है, और फिर डॉक्टर क्लाइव रॉबिन्स ये एक यूके के थे, तो दोनों मतलब आपस में किसी तरह से मिले और उन्होंने ये एक अप्रोच जो है वो डिजाइन की नॉर्ड, जिसको हम अब तक, और यह पूरी दुनिया में फैल गई है नॉर्ड ऑफ रॉबिन्स। मैंने जब इंग्लैंड से यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन से अपनी सर्टिफिकेशन की तो मेरी जितनी भी क्लिनिकल प्रैक्टिस थी वो नॉर्ड ऑफ रॉबिन्स इंस्टीट्यूट ऑफ म्यूजिक थेरेपी यूके में है। लिजेंडन गार्डन एक जगह है नॉर्थ लंदन के अंदर, तो वहां पे उनका इंस्टीट्यूट है, तो मेरी जितनी क्लिनिकल प्रैक्टिस हुई है नॉर्ड ऑफ रॉबिन्स के साथ हुई है। तो नॉर्ड ऑफ रॉबिन्स म्यूजिक थेरेपी की एक अप्रोच है, और ये जो अप्रोच है कि इसकी अप्रोच इस तरह से है कि हर इंसान, एवरी ह्यूमन बीइंग जो है वो सेंसिटिविटी है उसको म्यूजिक की, वो किसी ना किसी तरह से जो है वो म्यूजिक को पसंद करता है, किसी ना किसी तरह से म्यूजिक के साथ होता है। अगर आप में से कोई एजुकेशनल बैठा है तो दे नो अबाउट द हार्वर्ड गार्डनर मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी, उसके अंदर जो भी उसने मल्टीपल इंटेलिजेंसेस बताई हैं जो कि बाय बर्थ होती हैं बच्चों के अंदर, उनमें से एक जो मल्टीपल इंटेलिजेंस, जो एक इंटेलिजेंस है वो है म्यूजिक की। ये म्यूजिकल इंटेलिजेंस जो होती है वो हर इंसान के अंदर मौजूद होती है, म्यूजिकल इंटेलिजेंस हर इंसान में बाय बर्थ होती है, अगर हार्वर्ड गार्डनर को आप पढ़े तो। अब उसमें होता क्या है कि कुछ कुछ लोग जो होते हैं उनमें ज्यादा होती है, वो जैसे म्यूजिशियंस हो गए या और हो गए, लेकिन कुछ लोग जिनका म्यूजिक से कोई ताल्लुक ना हो फिर भी उनमें होती है, सब में होती है, सबको पता होता है। अगर फर्ज करें अगर कोई एक गाना शुरू कर दे और अगर आप म्यूजिशियन नहीं है या आप म्यूजिशियन म्यूजिक से ताल्लुक नहीं है आपका और वो बेसुरा गा दे, गलत सुर लगाने शुरू कर दे, आपको पता चल जाएगा ना कि यार ये बेसुरा हो गया, गलत गा रहा है। तो ये सेंस आपका बाय बर्थ होता है आपके अंदर, ठीक है ना। तो म्यूजिक, म्यूजिकल इंटेलिजेंस के ऊपर जो है वो बेस्ड है ये आपकी नॉर्ड ऑफ रॉबिन्स, और उनको पता है कि म्यूजिक की सेंसिटिविटी हर इंसान के अंदर मौजूद होती है, और फिर उसको किस तरह से उसको ट्रीटमेंट के तौर पर क्लाइंट्स के साथ किस तरह से यूज करना है, ये नॉर्ड ऑफ रॉबिन्स की अप्रोच जो है वो बेस करती है टेक्निक्स के ऊपर, कि किस तरह से आपने डिसेबल क्लाइंट्स को जो है वो उसके साथ म्यूजिक थेरेपी यूज करनी है टू बिकम मोर एक्टिव एंड सक्सेसफुल पार्टिसिपेंट्स, क्या आपके पास टेक्निक्स हो सकती हैं। और वो एंड द थर्ड, उसके बाद जो आपका नॉर्ड ऑफ रॉबिन्स के बाद न्यूरोलॉजिक म्यूजिक थेरेपी भी होती है, इसके अंदर पूरा ब्रेन बेस्ड म्यूजिक थेरेपी है। फिर एक कम्युनिटी म्यूजिक थेरेपी है जिसको मैंने फैमिली सेंटर्ड का नाम दिया, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो यहां पे खास तौर पे पाकिस्तान के अंदर जो है वो हमें फैमिली सेंटर्ड या कम्युनिटी सेंटर्ड म्यूजिक थेरेपी की जरूरत है, जिसके अंदर हम एक ग्रुप बना के काम करें, नॉट इंडिविजुअल्स। फिर नेक्स्ट है आपका बोनी मेथड ऑफ गाइडेड इमेजरी एंड म्यूजिक, ये इट्स सॉर्ट ऑफ अ साइकोथेरेपी विद म्यूजिक, DMGIM, इस पर जिसके बारे में हम जिक्र करेंगे और आगे एक छोटा सा सेशन भी करूंगा आप लोगों के साथ में। फिर उसके बाद वोकल साइकोथेरेपी है जो कि हम यूजिंग आपका वोकल टेक्निक्स, आपके गले को, गाने को, सिंगिंग को किस तरह से आप यूज कर सकते हैं सॉन्ग राइटिंग है। और फिर एक है बैनन्जन म्यूजिक थेरेपी, एक लियोनार्ड बैनन्जन एक साइंटिस्ट था और वो था, उसने जो है वो बैनन्सन म्यूजिक थेरेपी जो है वो उसने डिस्कवर की थी और उसने एक अप्रोच बनाई थी। अब हम बात करते हैं म्यूजिक थेरेपी एंड ऑटिज्म की, ठीक है ना। अब हम यहां से बात करते हैं, तो मेरे ख्याल में ऑटिज्म के बारे में मुझे बताने की जरूरत नहीं है, आप सबको पता है कि एक न्यूरो डेवलपमेंटल डिसेबिलिटी है, कॉम्प्लेक्स जिसको आप कह सकते हैं, जिसमें आपके कॉग्निटिव सोशल एंड सेंसरी डेवलपमेंट इम्पैक्ट होती है, ठीक है ना। फिजिकल सोशल कॉन्टैक्ट नहीं होता बच्चों के अंदर, आई कॉन्टैक्ट नहीं होता, और बहुत सारी चीजें जो आप लोगों को मुझसे बेहतर पता है अबाउट ऑटिज्म, ठीक है ना। तो अब म्यूजिक थेरेपी ऑटिज्म के लिए किस तरह से काम कर सकती है, इसके ऊपर हम थोड़ा सा जिक्र करते हैं। सबसे पहले तो क्या कोई इस किस्म की रिसर्च है जिसपे
म्यूजिक थेरेपी जो है वो एएसडी के साथ जो है उसने काम किया हो, तो आपको बेशुमार रिसर्च मिलेंगी, ठीक है ना, म्यूजिक थेरेपी विद ऑटिज्म, और उसके साथ आपको बेशुमार रिसर्च मिलेंगी जिसके ऊपर लोगों ने बहुत काम किया हुआ है, बहुत सारी सक्सेस स्टोरीज हैं, बहुत सारी चीजें हैं जो कि थ्रू म्यूजिक है। फिर रिसर्च एक्नॉलेज दैट म्यूजिक थेरेपी ऑफर्स चिल्ड्रन विद एएसडी एन अल्टरनेटिव फॉर्म ऑफ सेल्फ एक्सप्रेशन, सोशल एंगेजमेंट एंड कम्युनिकेशन दैट इंक्रीजेस देयर एबिलिटी टू इनेट ज्वाइंट अटेंशन, टर्न टेकिंग, आई कॉन्टैक्ट, बिहेवियर और बहुत सारी चीजें जो है वो किस तरह से जो है वो उसको काम करती है। उसके बाद फिर इंगेजिंग नेचर है म्यूजिक की, क्योंकि म्यूजिक इंगेज करता है, ठीक है ना, तो जो ऑटिस्टिक बच्चे जो हैं उनको किस तरह से इंगेज करना है ये हमें म्यूजिक के थ्रू, हम म्यूजिक थेरेपिस्ट को पता होता है कि किस तरह करना है। फिर म्यूजिक थेरेपी इंटरवेंशन फोकस ऑन एनहेंसिंग सोशल, कम्युनिकेटिव, मोटर, सेंसरी, इमोशनल, एकेडेमिक, कॉग्निटिव फंक्शनिंग, बिहेवियरल प्रॉब्लम्स और बहुत सारे स्किल्स जिसमें म्यूजिक की स्किल्स भी शामिल हैं वो काम करता है विद एएसडी। तो म्यूजिक थेरेपिस्ट कैन वर्क इन पार्टनरशिप विद क्लाइंट्स, फैमिलीज एंड टीम्स, के टीम के साथ, क्लाइंट के साथ, फैमिलीज के साथ और बहुत सारे लोगों के साथ म्यूजिक थेरेपिस्ट जो है वो काम कर रहा होता है। मुझे सिर्फ आई नीड 3 to 4 minutes, मगरिब की अजान हो रही है तो मैं मगरिब की अजान के लिए थोड़ी देर खामोश रहना चाहूंगा।
ठीक है, तो नेक्स्ट हमारा है, देन वी स्टार्ट, जब हम स्टार्ट करते हैं म्यूजिक थेरेपी सेशन, सो देन वी स्टार्ट विद द असेसमेंट. तो असेसमेंट इंक्लूड्स ऑब्टेनिंग अ फुल मेडिकल हिस्ट्री, जिसमें होती है म्यूजिकल एबिलिटी, हम बच्चे की देखते हैं कि वो म्यूजिक से रिलक्टेंट तो नहीं है, जिस तरह से अभी शहरिया ने एक सवाल भी किया था कि वो, तो वो भी हम चेक कर लेते हैं शुरू में ही, फिर हम डिसाइड करते हैं कि क्या प्लान करना है, किस तरह से प्लान करना है. एंड देन उसके बाद रिदम चेंजेस में मेलोडी को किस तरह से बच्चा आइडेंटिफाई करता है, रिदम चेंज को कैसे रिस्पॉन्ड करता है. फिर उसके बाद नॉन म्यूजिकल फंक्शनिंग बच्चे की हम देखते हैं, सोशल, इमोशनल, बिहेवियरल, फिजिकल, कम्युनिकेशनल एंड कॉग्निटिव, उसकी जो भी उसके डोमेन्स होते हैं, सारे डोमेन्स के अंदर हम असेसमेंट जो है वो करते हैं. दैट इज कॉल्ड प्री इंटरवेंशन असेसमेंट. तो प्री इंटरवेंशन असेसमेंट का एक प्रोसेस है जिसमें हम तमाम चीज़ें जो है वो बच्चे की देखते हैं, किस तरह से उसको एक्सपीरियंस कर रहा है बच्चा म्यूजिक को भी, या फिर एक फैमिली इंटरव्यू होता है पेरेंट्स के साथ, उसमें हम बच्चे की तमाम डोमेन्स के अंदर क्वेश्चंस करते हैं और फिर वो एक प्लान करते हैं. तो बहुत सारे टूल्स हैं, बहुत सारे लोगों ने खुद टूल्स बनाए हुए हैं, मैंने भी खुद भी बनाया हुआ है. इसके अलावा एक इंटरनेशनल जो कि एक स्टैंडर्ड सबसे कॉमन टूल है जो कि पूरी दुनिया के अंदर यूज़ होता है, दैट इज़ कॉल्ड IMTAP, इंडिविजुअलाइज्ड म्यूजिक थेरेपी असेसमेंट प्रोफाइल. तो हम जो है वो IMTAP को यूज़ करते हैं और IMTAP के थ्रू बच्चे को हम असेस करते हैं कि हमने प्लान क्या करना है, क्या हमने जो है वो इंटरवेंशन कितने, फिर हम डिसाइड करते हैं कि हमारे ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं शुरू में, फिर हम सेट करते हैं शॉर्ट टर्म, मिड टर्म एंड लॉन्ग टर्म गोल्स, ठीक है ना. और पेरेंट्स से हम पहले पूछ लेते हैं, बात कर लेते हैं कि इट्स अ लॉन्ग प्रोसेस, कोई एक दिन का, महीने, दो महीने, छः महीने, साल का प्रोसेस नहीं है. हो सकता है कि बहुत ज़्यादा अरसा इसके साथ हमें काम करना पड़े, तो अगर आप एग्री हैं तो वो उनसे कॉन्सेंट ली जाती है एंड देन वी स्टार्ट म्यूजिक थेरेपी प्रोग्राम विद स्पेशल चिल्ड्रन या जो भी कोई हमारा क्लाइंट होता है. तो सारे हम उसको जितने भी हमारे पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स होते हैं वो सारे हम शेयर करते हैं पेरेंट्स के साथ, और उसके बाद देन वी स्टार्ट म्यूजिक थेरेपी इंटरवेंशन विद चिल्ड्रन जो कि स्पेशल नीड्स के होते हैं या जो भी होते हैं. तो ये वी यूज IMTAP, इंडिविजुअलाइज म्यूजिक थेरेपी असेसमेंट प्रोफाइल फॉर असेसिंग द स्टूडेंट. उसके बाद जनाब आली, जब हम म्यूजिक थेरेपी की बात करते हैं तो उसमें क्या बच्चे म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट्स प्ले करते हैं या वो सिर्फ सुनते हैं उनके साउंड वगैरह को? और सेकंड क्वेश्चन मेरा ये है, जैसा आपने जिक्र किया कि ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर बहुत सी और कंडीशन जैसे डिसलेक्सिया है, डिस्प्रैक्सिया है, डिस्ट्राफिया है और इंटेलेक्चुअल डिसेबल है, वी डोंट यूज वर्ड मेंटल रिटार्डेशन, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी जो है, कोऑर्डिनेशन का प्रॉब्लम होता है. सो इससे प्ले म्यूजिक लाइक पियानोस वो तो कोऑर्डिनेशन डिफिकल्टीज है एंड इट्स ऑल अबाउट कोऑर्डिनेशन. तो हाउ डू यू वर्क विद देम? बिल्कुल, मैंने आपसे कहा ना कि हम तमाम डिसऑर्डर्स में, तमाम एरियाज में काम करते हैं, तो वो हमें उस असेसमेंट के बाद ही हम उसको जज करते हैं ना कि अब डिस्लेक्सिया की थोड़ी सी डिफरेंट प्रॉब्लम्स होती हैं, ठीक है ना. अब डिस्लेक्सिक ब्रेन जो होता है वो राइट हेमिस्फीयर डोमिनेंट होता है, ठीक है ना, राइट हेमिस्फीयर डोमिनेंट होते हैं. अगर आप लोगों को पता हो कि डिस्लेक्सिया का जो ब्रेन होता है वो बच्चे राइट हेमिस्फीयर डोमिनेंट होते हैं, तो उनका हम कोशिश ये करते हैं कि आपको पता होगा एक ब्रेन के अंदर कॉर्पस कैलसम जो है वो कनेक्ट करता है दोनों हेमिस्फीयर्स को, राइट हेमिस्फीयर और लेफ्ट हेमिस्फीयर को. कॉर्पस कैलसम के थ्रू हमारा ब्रेन इस तरह से जो है वो, और बीच में ये इस तरह से ये कॉर्पस कैलसम होता है, ठीक है. तो कॉर्पस कैलसम का काम क्या होता है कि जी कम्युनिकेट कराता है वो लेफ्ट हेमिस्फीयर को राइट हेमिस्फीयर से और राइट हेमिस्फीयर को लेफ्ट हेमिस्फीयर से, सिग्नल थ्रू करता है, फाइबर्स का बना हुआ होता है पूरा का पूरा, ठीक है ना. तो कॉर्पस, और फिर उसके अंदर एक वाइट मैटर होता है जो कि इन सारी चीजों को लेकर चलता है. तो वो व्हाइट मैटर किस तरह, और दूसरी चीज मजे की आपको मैं ये बताऊं कि कॉर्पस कैलसम का साइज जो है ना, अगर हम बच्चा डायग्नोज हो जाए 2 साल की उम्र में या 2.5 साल की उम्र में विद ऑटिज्म और वो, और उस पर हम फौरन काम शुरू कर दें, तो बाय द एज ऑफ 6 ईयर्स उस बच्चे का कॉर्पस कैलसम बड़ा हो जाता है. आपको पता है ये बात, ये रिसर्च है इसके ऊपर भी, थ्रू म्यूजिक उस बच्चे का व्हाइट मैटर बढ़ जाता है ब्रेन के अंदर,
और उसको जो है वो हम बहुत जल्दी ही काम कर सकते हैं। लेकिन अगर टाइम गुजर जाए और हम 10 साल 12 साल के बाद काम शुरू करें, जो कि अब तो खैर अल्लाह का शुक्र है कि पेरेंट्स को इतनी अवेयरनेस आ गई है कि अगर बच्चा डायग्नोज होता है या कोई सिम्टम्स होती हैं तो वो फौरन डायग्नोसिस के लिए जाते हैं और बच्चे को डायग्नोज करा लेते हैं। वरना पहले तो ये होता था कि 15-15 साल 20-20 साल बच गया, बोल जाएगा, कोई बात नहीं, डिले कोई बात नहीं, बहुत सारे बच्चे देर से बोलते हैं, कोई बात नहीं। इस तरह करते करते उस बच्चे के 15 साल जाया कर देते हैं और वो बच्चा जो है वो वर्स्ट से वर्स्ट होता चला जाता है। तो जितनी जल्दी इंटरवेंशन स्टार्ट होगा वो बच्चे के लिए भी फायदेमंद है और पेरेंट के लिए भी फायदेमंद है, क्योंकि जाहिर है अगर बच्चे के जो सिम्टम्स हील नहीं हो रही तो स्ट्रेस एंग्जाइटी पेरेंट्स में बढ़ती है ना। बच्चा अगर बच्चा कोई प्रॉब्लम क्रिएट करता है या उसका बिहेवियरल प्रॉब्लम बढ़ते हैं तो टेंशन किसको होती है? माँ बाप को होती है। तो उनके लिए भी जो बोनी मेथड ऑफ गाइडेड इमेजरी का सेशन है वो मैं पेरेंट्स के लिए भी करता हूँ कि किस तरह से अपने आप को आपने जो है वो स्ट्रांग बनाना है, किस तरह से सेल्फ एस्टीम, किस तरह से जो है वो आपने अपनी पर्सनल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है, किस तरह से स्ट्रेस को कम करना है। तो ये सारी चीजें जो है वो ब्रेन को हमारा म्यूजिक जो है वो बहुत मजे में और बहुत अच्छे से कंट्रोल करता है अगर हम सही टाइम के ऊपर अपने इंटरवेंशंस को शुरू कर दें। अगर हम डिले करते जाएंगे तो फिर वो फिर डिले ही होता चला जाता है, फिर हम कोई गारंटी नहीं दे सकते कि इसके अंदर कितनी इम्प्रूवमेंट आएगी और कब आएगी और कब नहीं आएगी। तो एक तो ये है, और फिर उसके बाद जनाब अली अब मैं आपको बताता हूँ कि म्यूजिक काम कैसे करता है, जो आप शहीरा ने भी सवाल किया था और उसके बारे में कि किस तरह से काम करता है, फिर वीडियो दिखाऊंगा आपको। अच्छा जी, सबसे पहले तो हम जो है वो स्ट्रेटजीज जो है वो ASD स्पेसिफिक एविडेंस बेस्ड स्ट्रेटजीज यूज करते हैं हम ऑटिस्टिक बच्चों के साथ, ठीक है ना। उसमें क्या है, प्रॉम्प्टिंग है, री इन्फोर्समेंट है, पिक्चर शेड्यूल है और इमिटेशन है और बहुत सारी चीजें हैं जो कि हम स्ट्रेटजीज के तौर पर यूज करते हैं। फिर हम म्यूजिक थेरेपी की टेक्निक्स में क्या क्या यूज करते हैं, सिंगिंग। अब सिंगिंग जो है वो सिर्फ वन साइडेड प्रोसेस नहीं होता, उसमें क्लाइंट को भी हमें साथ साथ इतना उसको एबल करना होता है कि वो भी सिंगिंग शुरू करे, उसकी भी थोड़ी सी वोकलाइजेशन हो, वोबलाइजेशन हो, चीजें उसके अंदर आए। फिर इंस्ट्रूमेंट प्ले, बहुत सारे बच्चों के अंदर थोड़ा सा मोटर मूवमेंट्स का प्रॉब्लम भी होता है, चाहे वो ऑटिस्टिक हो या ना हो, जिस तरह डिस्प्रेक्सिया वाले हो गए या और दूसरे को बच्चे हो गए, CP बच्चे जो होते हैं सेरिब्रल पालसी के, उनके अंदर तो बहुत ही मुश्किल होता है, लेकिन ये कि बहुत सारी इम्प्रूवमेंट उनमें भी आ जाती है। तो उसके लिए हम यूज करते हैं इंस्ट्रूमेंट प्लेइंग टेक्निक्स। उसमें हम बच्चों को डिफरेंट एक्टिविटीज डिजाइन करते हैं जिसमें बच्चे इंस्ट्रूमेंट प्ले कर रहे होते हैं, और साथ में फिर हम उनकी ब्रेन डेवलपमेंट के लिए म्यूजिक एंड मूवमेंट, जिसमें लिसनिंग एंड मूविंग टू म्यूजिक, डांस की मूवमेंट हो गई या वैसी मूवमेंट हो गई जो सॉन्ग नहीं है आपके, बहुत सारे बच्चों के सॉन्ग है मूवमेंट के साथ, हेड शोल्डर्स नीज एंड टोज और इस तरह के बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे सॉन्ग्स हैं जिनको मूवमेंट के साथ बच्चों के लिए यूज किया जा सकता है। फिर उसके बाद जब बच्चा अगले लेवल पे पहुंचता है तो फिर हम म्यूजिकल इम्प्रोवाइजेशन के गेम्स बनाते हैं उनके साथ, वो खेलते हैं। फिर उसके बाद और अगले लेवल पे पहुंचता है तो सॉन्ग राइटिंग एंड कंपोजिशन पे जाते हैं, फिर लिसनिंग टू म्यूजिक, फिर कंप्यूटर बेस्ड म्यूजिक एक्टिविटीज होती हैं। तो इस तरह से बहुत सारी स्ट्रेटजीज हैं, बहुत सारी आपके मेथडोलॉजीज हैं जो कि यूज की जाती हैं अकॉर्डिंग टू आवर सेट गोल्स, जो हम अपने ऑब्जेक्टिव्स या गोल सेट करते हैं वो। और फिर उसके साथ साथ एवरी सेशन के बाद थेरेपिस्ट उसका डॉक्यूमेंट तैयार करता है। डॉक्यूमेंटेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट इन म्यूजिक थेरेपी। म्यूजिक थेरेपिस्ट जो होता है वो डॉक्यूमेंट करता है क्लाइंट्स के रेस्पॉन्सेज को। ऑनगोइंग इवेल्युएशन का जो प्रोसेस है वो हर वक्त चलता रहता है, उसकी प्रोग्रेस नोट हो रही होती है। फिर आपके किस तरह से गोल्स अचीव हो रहे होते हैं, ऑब्जेक्टिव्स अचीव हो रहे होते हैं, वो सब नोट हो रहा होता है, ताकि हम क्या कर सकें, मेकिंग रिकमेंडेशन फॉर जनरलाइजेशन एंड फ्यूचर इंटरवेंशन ऑप्शंस, कि हमारा अगला जो है वो गोल क्या है और हमने अचीव किया नहीं किया, अगले हमने सेट क्या करने हैं और उनके लिए फ्यूचर हमारे प्लान्स क्या हैं, उसके लिए डॉक्यूमेंटेशन इज वेरी वाइटल पार्ट ऑफ म्यूजिक थेरेपी इंटरवेंशन।
सुहेल सर, जो जो आपने बात जी की कि म्यूजिक एंड मूवमेंट पे, उस पे मैं आपकी बात पे सेकंड करना चाहूंगी, बिकॉज दिस इज समथिंग विच आई हैव एक्सपीरियंस. मैं एक प्रोजेक्ट पे काम करती हूँ जो राना पाकिस्तान है, एक स्पोर्ट्स क्लब, एंड आई रिमेम्बर कि हमने बास्केटबॉल सेशन प्लान किया था, एंड इट वॉज ऑब्जर्व दैट मैनी ऑफ द स्टूडेंट्स, उनकी कोऑर्डिनेशन में प्रॉब्लम था. तो द स्पोर्ट्स डायरेक्टर ऑफ राना डिसाइडेड टू प्लान सम एक्टिविटी जिसमें मूवमेंट और म्यूजिक बोथ हों, और वो कुछ क्लैप के साथ एक्टिविटीज हैं, आई स्टिल रिमेंबर. तो जब हमने वो किया मूवमेंट विद म्यूजिक, तो उनकी कोऑर्डिनेशन इतनी अमेजिंग हो गई थी कि वो बास्केटबॉल बिल्कुल ड्रिल्स बहुत ईजीली कर लेते थे. तो दिस बिल्कुल इज ऐसे समथिंग आई वांट टू ऐड ऑन, बिकॉज ये मैंने एक्सपीरियंस किया है एंड दिस इज रियली ट्रू. मैं ऐड ऑन इसलिए करी क्योंकि मोस्ट ऑफ द पेरेंट्स आर लिसनिंग टू अस, एंड व्हेनेवर वी लिसन समथिंग न्यू सो वी डोंट बिलीव ऑन इट, बट इट्स रियली बिल्कुल अमेजिंग वर्क. क्योंकि मैंने आपको अर्लियर आई टोल्ड यू अबाउट दैट हाउ ब्रेन वर्क्स ऑन म्यूजिक, किस तरह से करता है. तो यू नो इट वर्क्स वेरी हार्डर टू प्रोसेस मेलोडीज फर्स्ट. सबसे पहले तो जो मेलोडी प्ले हो रही है उसको वो ब्रेन प्रोसेस कर रहा है, और फिर उसके बाद वो सिग्नल बॉडी को दे रहा है कि आपने मूवमेंट भी करनी है साथ में. तो वो किस तरीके से, किस तेजी से काम कर रहा होता है विद इन यू नो द थाउजेंड ऑफ अ सेकेंड टाइम के अंदर, सेकंड के हजारवें हिस्से में ये पूरा प्रोसेस हो रहा होता है. तो आप अंदाजा करेंगे किस तरह से ब्रेन काम कर रहा होता होगा, और तमाम एरियाज ब्रेन के काम करते हैं. ऐसी बात नहीं है कि सिर्फ एक ही हेमिस्फीयर काम करता है. मजे की बात ये है कि म्यूजिक एक्टिविटी जब बच्चा कर रहा होता है तो उसके दोनों हेमिस्फीयर काम कर रहे होते हैं, कम्युनिकेट कर रहे होते हैं, डिफरेंट पार्ट्स काम कर रहे होते हैं, क्योंकि डिफरेंट एलिमेंट्स है ना म्यूजिक में. तो म्यूजिक तो बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, रिदम भी है, टेम्पो है, मेलोडी है, फिर उसके बाद टेम्पो डायनामिक्स है, बहुत सारी चीजें. अब वो कैसे काम करती हैं ये इंशाल्लाह मैं कोर्स जब कराऊंगा तो उसके अंदर बताऊंगा कि हर एलिमेंट का काम क्या है और उससे हम क्या फायदा उठा सकते हैं. ये कोर्स में इंशाल्लाह जब मैं करूंगा तो अभी नहीं बता सकता, इतना टाइम कम है. और दूसरा ये कि मैं पाकिस्तान के अंदर आई प्रेफर फैमिली सेंटर्ड प्रैक्टिस, ठीक है ना. फैमिली सेंटर्ड अप्रोच होनी चाहिए. ऐसे नहीं कि बच्चे को लेके आप अलग एक कमरे में बैठ गए और उसके बाद आधे घंटे या 40 मिनट के बाद बच्चा पेरेंट के हवाले किया, बोला हो गई थेरेपी, जागी आप. आई डोंट बिलीव इन दैट, ठीक है ना. मैं नहीं करता इस तरह से. आई बिलीव इन फैमिली सेंटर्ड प्रैक्टिस. मैं चाहूंगा कि अगर बच्चे के सिबलिंग्स हैं तो वो भी बैठे साथ में, पेरेंट्स में से जो अवेलेबल है, माँ है, बाप है, वो भी बैठे साथ में, वो भी देखे हो क्या रहा है और उसकी इन्वॉल्वमेंट. देखो सोशलाइज तो जब ही करेगा ना बच्चा, जब लोग होंगे. जब लोग ही नहीं होंगे तो सोशलाइज किससे करेगा. तो इसलिए मैं जो है वो फैमिली सेंटर्ड प्रैक्टिस के ऊपर बिलीव करता हूँ. तो फैमिली सेंटर्ड प्रैक्टिस होनी चाहिए, फिर उसके बाद जो है वो हम म्यूजिक थेरेपी सेशन करते हैं. उसके अंदर जो है वो सिंगिंग भी होती है, इंस्ट्रूमेंट प्लेइंग भी होती है, पियानो, गिटार, ड्रम्स, हैंड पर्कशन, फिर एजुकेशनल कॉन्सेप्ट से काम करते हैं अगर बच्चा इस काबिल है, कलर, शेप, काउंटिंग, क्योंकि आई एम ऑल्सो एन एजुकेशनिस्ट एज वेल. तो मुझे पता है बच्चे की सारी थेरीज को, पियाजे वाइगोट्स्की की क्या कहता है, किस तरह से पढ़ाना है, क्या करना है, कौन कौन से कॉन्सेप्ट्स हैं. आई एम ऑल्सो नाउ डेवलपिंग द आपका जनरल नॉलेज का जो करिकुलम है, मैं वो भी डेवलप कर रहा हूँ पाकिस्तान में. अभी जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि गवर्नमेंट ने अनाउंस कर दिया सिंगल नेशनल करिकुलम, तो इस पर काफ़ी स्कूलों के अंदर खलबली मची हुई है. तो वो अब कुछ उर्दू में भी पढ़ाना है, तो वो जो अंग्रेजी स्कूल है वो कह रहे हैं अब हम उर्दू में कैसे पढ़ाएंगे. वो बहरहाल बहुत सारी चीज़ें अभी चल रही हैं, तो मैं भी उन्हीं में से कुछ चीज़ों पर काम कर रहा हूँ ऑलरेडी. और इसके अलावा ये काम भी मेरा चल रहा है. हमारा आउटर वर्ल्ड से उसकी कनेक्टिविटी को बिठाता है, जैसे कि आपने कहा कि जो लोग मेंटल हॉस्पिटल में होते हैं, मेंटल हॉस्पिटल इज क्वाइट अ बैड वर्ड फॉर मी, अगर मेरा बस चले तो मैं उसका नाम बदल दूँ, बिकॉज फॉर मी पीपल आउट देयर आर जस्ट इमोशनली एंड मेंटली डिसकनेक्टेड, और अगर उनको अनडायग्नोस्ड वहाँ पे हैं, और अगर ये नॉर्मेलिटी और एबनॉर्मेलिटी की बात आती है, तो ट्रस्ट मी के भी हम जितने लोग सुन रहे हैं, अगर मेरा भी डायग्नोसिस होता तो आई मस्ट हैव बीन डायग्नोस्ड मैनी डिसऑर्डर्स, सो आई डोंट बिलीव इन दैट. तो उन पर भी वर्क इसलिए किया कि वो कनेक्टिविटी बैठ जाती है, क्योंकि उनके एक्सप्रेशन में मसले आते हैं जो कि मुझे उनसे मुख्तलिफ करते हैं. तो दिस इज व्हाट आई अंडरस्टूड कि म्यूजिक थेरेपी वो कनेक्टिविटी का काम करते हैं, जो उन्हें आउटर वर्ल्ड से
करते हैं शेयर. आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट यू टू कैन वी डू दैट सेशन जो आपने हैंड्स फ्री के साथ हमें करना. जी बिल्कुल, मैं बिल्कुल वो कराता हूँ, बिल्कुल वो कराता हूँ. उससे पहले मैं एक वीडियो आपसे शेयर कर लेता हूँ, एक चीज स्किप करके, फिर देन वील स्टार्ट अबाउट बोनी मेथड ऑफ गाइडेड इमेजरी एंड म्यूजिक. सो आई शेयर माई स्क्रीन फर्स्ट एंड देन आई शो यू वन वीडियो के नॉर्ड ऑफ रॉबिन्स अप्रोच उस वीडियो में यूज हो रही है. और ऑटिस्टिक बच्चा है और वो उसकी पूरी मतलब क्लिप्स हैं छोटे छोटे, जिसको वो छोटे से थोड़ा सा जब तक और बड़ा हुआ है कई सालों में क्या डिफरेंस आया, किस तरह से हुआ. तो आई थिंक बाज दफ़ा तो जब मैं ये वीडियो देखता हूँ तो थोड़े से आंसू भी आ जाते हैं मेरे आंखों में. अचीवमेंट देखें जब होती है इंसान को तो आंसू तो आते हैं ना खुशी के, तो वो बहुत सारी चीज़ें मुझे याद भी आ जाती हैं. तो वो मैं आपसे एक वीडियो पहले शेयर करता हूँ एंड देन वील गो फर्दर. सो आई शेयर माई स्क्रीन विद यू फर्स्ट. नाउ आई प्ले दिस विद यू, दिस वन. यस ओके जी, कैन यू सी माई स्क्रीन? जी वी कैन सी, बट प्लीज मैक्सिमाइज इट. मैं अभी कर देता हूँ, बिल्कुल कर देता हूँ. ठीक है जी, अब बिल्कुल ठीक है, आप प्ले कर दीजिए. चलो Benji is the name of this boy. Hello, stick. Hello, stick. Thank you. Hello, frog. Hello, frog. Hello.
you're happy and you know what, shout, hey! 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 If you're happy and you know what, shout, hey! Amazing, love this. That is how music therapy is transforming lives, basically. That is how. So it is very important part, I guess, in all the fields. अब देखा ना इसमें आपने कि कहाँ से उसका एक जो है वो behavioral problems थी, बच्चा contact नहीं कर रहा था और आखिर में वो बिल्कुल वर्बल उसने बोलना तक शुरू. तो वी डू स्पीच थेरेपी विद म्यूजिक, वी डू ऑक्यूपेशनल थेरेपी विद म्यूजिक, वी डू कॉग्निटिव थेरेपी विद म्यूजिक. तो म्यूजिक थेरेपी इज अ बंडल ऑफ एवरीथिंग. हम जो हमारे सेट गोल्स होते हैं वो कुछ भी हो सकते हैं. अब बच्चे का कम्युनिकेशन डेवलपमेंट कर डेवलप करना It's a work of our speech therapist, but we do develop speech through music. और बिल्कुल होती है, 100% होती है. ये वीडियो उसका एक सबूत था कि किस तरह से इसकी. इसी बच्चे की एक और वीडियो भी है मेरे पास, वो अभी लेकिन टाइम शायद नहीं है हमारे पास, वो भी मैं शेयर करता आपसे कि वो जब और थोड़ा बड़ा हुआ था तो he started playing piano. और उसने पियानो और वो सारी चीजें बहुत जबरदस्त, उसकी स्पीच काफी डेवलप हो गई थी और वो सारी चीजें. बहरहाल तो द नेक्स्ट थिंग इज आई विल टेल यू अबाउट बोनी मेथड ऑफ गाइडेड इमेजरी इन म्यूजिक. हम ऑटिस्टिक बच्चों के साथ हम पूरा मेथड तो यूज नहीं कर सकते क्योंकि जाहिर है कि उनके साथ वो प्रॉब्लम्स होती हैं जिनको हम पूरा मेथड हम इसका यूज नहीं कर सकते, बोनी मेथड ऑफ गाइडेड. लेकिन हम बहुत सारी चीज़ें इनके साथ यूज़ करते हैं म्यूजिक एंड इमेजरी जब थोड़ी सी इनमें इम्प्रूवमेंट आ जाती है. और प्लस वी ऑफर दीज सेशंस टू पेरेंट्स कि जिनमें स्ट्रेस होता है, एंग्जाइटी होती है, या उनको सेल्फ एस्टीम उनका डेवलप करना होता है, और चीज़ें उनकी डेवलप करनी होती हैं, तो वी डू म्यूजिक थेरेपी. तो बोनी मेथड ऑफ गाइडेड इमेजरी इन म्यूजिक इज म्यूजिक सेंटर्ड डेप्थ अप्रोच टू ट्रांसफॉर्मेशनल थेरेपी. क्या उसमें भी ट्रांसफॉर्मेशन है? पूरी ट्रांसफॉर्मेशन है. बंदा बदल जाता है, पता नहीं कहां से क्या पहुंच जाता है, कैसे हो जाता है, कैसे उसकी प्रॉब्लम सॉल्व होती है. और इट्स सॉर्ट ऑफ अ साइकोथेरेपी. लेकिन हम साइकोथेरेपिस्ट की तरह से क्लाइंट्स को लीड नहीं करते. म्यूजिक जो है वो एज ए थेरेपिस्ट काम करता है इस थेरेपी के अंदर. और इट इज टोटली रिसेप्टिव म्यूजिक थेरेपी. रिसेप्टिव मीन इसमें सिर्फ लिसनिंग है. इस मेथड में, बोनी मेथड ऑफ गाइडेड इमेजरी एंड म्यूजिक के अंदर, ये इट इज टोटली रिसेप्टिव लिसनिंग एंड क्लासिकल वेस्टर्न क्लासिकल
म्यूजिक. वेस्टर्न क्लासिकल म्यूजिक हम यूज करते हैं, कुछ न्यू एज के पीसेस भी हम यूज कर लेते हैं इसके अंदर, लेकिन मोस्टली जो है वो हम वेस्टर्न क्लासिकल म्यूजिक यूज करते हैं और उसके जरिए म्यूजिक सर्व एज अ कैटलिस्ट एंड कंटेनर फॉर इमेजरी. बेसिकली इमेजिनेशन जो इंसान की होती है, जो अंदर से सोच रहा होता है, दैट अलाउ वन टू एक्सेस एंड एक्सप्लोर बोथ द डेप्थ एंड हाइट्स ऑफ ह्यूमन एक्सपीरियंस, या अपना जो उसका इंटरनल एक्सपीरियंस होता है उसको वो किस तरह से एक्सप्लोर करता है थ्रू म्यूजिक. तो उसमें बहुत ज्यादा एहतियात की जरूरत होती है इस थेरेपी के अंदर, बहुत ज्यादा एहतियात की, क्योंकि अगर गलत म्यूजिक हमने यूज कर लिया तो उसके रिजल्ट बिल्कुल एडवर्स हो जाते हैं, मुख्तलिफ हो जाते हैं. तो इसमें टोटली लिसनिंग है. इसकी हिस्ट्री यह है कि बोनी मेथड ऑफ गाइडेड इमेजरी एंड म्यूजिक वॉज डेवलप्ड इन 1970, ज्यादा पुरानी बात नहीं है, 50 साल पुरानी बात है, बाय हेलन बोनी. और हेलन बोनी का अभी कुछ दिनों पहले इंतकाल हुआ है, चंद सालों पहले मतलब. आई वॉज इन USA, मैं उस वक्त अपना कोर्स कर रहा था इसी का, एडवांस लेवल कर रहा था बोनी मेथड ऑफ गाइडेड इमेजरी एंड म्यूजिक का फ्रॉम इंडियाना प्लेस. वैसे तो मैं बॉस्टन के करीब रहता था, लेकिन ये कि सेमिनार बेस्ड था ये पूरा कोर्स, तो इसका एडवांस लेवल के 7 सेमिनार थे, तो हम पूरा अमेरिका घुमाते थे ये लोग हमें, जो मेरी ट्यूटर थी वो. और माय ट्यूटर वर्क्ड विद हेलन बोनी, बहुत अच्छी दोस्त भी थी, और स्टार्ट से बहुत बूढ़ी हो गई हैं अब वो, जिनसे मैंने ये कोर्स किया है गाइडेड इमेजरी एंड म्यूजिक का. फ्रांसिस गोल्डबर्ग नाम है उनका जिनसे मैंने किया है, और वो हेलन बोनी के साथ होती थी. और मतलब हेलन बोनी, जब मैंने स्टार्ट किया था ये कोर्स, तो शी वेंट टू हेलन बोनी और उसके पास गई, और जनाब अली हेलन बोनी को मेरे बारे में बताया कि वी हैव अ मैन फ्रॉम पाकिस्तान. उसने कहा पाकिस्तान में तो मतलब हमें तो सिर्फ, हम यही समझते हैं कि पाकिस्तानी तो सिर्फ दहशतगर्द है, ये म्यूजिक का और वो भी मेरा वाला मेथड सीखने कहाँ से आ गया. तो कहने लगी कि मेरी तरफ से सुहेल को जो है वो बहुत ज़्यादा वेल विशेस देना और कहना कि जिस तरह से मैं गाइडेड इमेजरी एंड म्यूजिक की पायनियर हूँ पूरी दुनिया में, इसी तरह से म्यूजिक थेरेपी के तुम पायनियर हो पाकिस्तान के अंदर, उसको अच्छे से काम करना. तो इट वॉज अ वेरी बिग कॉम्प्लीमेंट बाय हेलन बोनी फॉर मी, तो ये मेरे लिए एक बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट था. तो शी स्टार्टेड दैट फॉर्म ऑफ थेरेपी और अब पूरी दुनिया में यूज हो रही है BMGIM. तो उसके अंदर जो है वो, एक तो हम किन लोगों के लिए करते हैं, उसके अंदर इमोशनल डिफिकल्टीज और साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स, स्ट्रेस, एंग्जाइटी, डिप्रेशन, PTSD, डिसोसिएटिव डिसऑर्डर्स हैं, आइडेंटिटी लॉस है, फैमिली प्रॉब्लम्स हैं, सेल्फ अवेयरनेस है, और बहुत सारी चीज़ें हैं, मेडिकल कंडीशंस भी हो सकती हैं. तो जिस तरह से अभी मैंने एक रिसर्च की थी जो जहाँ पर मैं काम कर रहा हूँ, बहुत बड़ा स्कूलिंग सिस्टम है पाकिस्तान का, तो उनके लिए मैंने एक रिसर्च की थी यूजिंग दिस मेथड, और मैंने वो की थी टेस्ट एंग्जाइटी के ऊपर, कि यूज ऑफ म्यूजिक, द इफेक्ट ऑफ म्यूजिक ऑन टेस्ट एंग्जाइटी इन सेकेंडरी ग्रेड स्टूडेंट्स. बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट्स आए थे इस रिसर्च के. तो वो मैंने, अभी मेरी पब्लिश नहीं हुई क्योंकि हमारा अपना जर्नल बन रहा था, उसमें पब्लिश होनी थी, लेकिन अब उन्होंने कहा अभी नहीं बन रहा, तो देन मे बी आल पब्लिश इन एनी इंटरनेशनल जर्नल, तो वो मैं पब्लिश करवाने की सोच रहा हूँ. तो बहरहाल, तो बहुत सारे एरियाज हैं जिनमें हम काम करते हैं. अब हम किस तरह से करते हैं, मैं सेशन की डिटेल थोड़ी सी बता देता हूँ, फिर उसके बाद मैं म्यूजिक सुनाता हूँ आपको जो मुझे सुनाना है. तो फर्स्ट वन इज द सेशन स्टार्ट विद प्रील्यूड. उसको हम प्रील्यूड, ये होता है फैसिलिटेटर. हम अपने आप को म्यूजिक थेरेपिस्ट नहीं कहते, कुछ हम कहते हैं हम फैसिलिटेटर हैं. असल म्यूजिक थेरेपिस्ट जो होता है वो इसमें म्यूजिक होता है जिसमें काम करना होता है. तो फैसिलिटेटर एंड क्लाइंट इंगेज इन दे स्टार्ट अ डिस्कशन. उसमें जो है वो इंक्लूड उनकी तमाम हिस्ट्री और तमाम चीज़ें वो करते हैं, और उनके कंसर्न्स और उनकी फीलिंग्स और गोल सेटिंग होती है सारी. सो दैट सेशन इज कॉल्ड प्रील्यूड. प्रील्यूड के बाद इंडक्शन होता है. इंडक्शन के अंदर रिलैक्सिंग टेक्निक यूज करता है जो फैसिलिटेटर होता है, और वर्बल क्यूज देता है उसको, उसकी बॉडी को और माइंड को वो इस तरह से जो है वो असिस्ट करता है कि जो भी आपका क्लाइंट होता है, दे केम इनटू अल्टर्ड स्टेट ऑफ कॉन्शियसनेस. अल्टर्ड स्टेट ऑफ कॉन्शियसनेस के ना वो सोया हुआ है ना वो जागा हुआ है, वो उस तरह की एक स्टेट होती है, उसकी ब्रेन वेव्स इस तरह से कंट्रोल हो जाती हैं कि वो अल्टर्ड स्टेट ऑफ
कॉन्शियसनेस में आ जाता है एंड देन वी स्टार्ट प्लेइंग म्यूजिक, जो कि एक म्यूजिकल एक्सपीरियंस होता है. उसके अंदर जो है वो हम सिलेक्ट करते हैं फ्रॉम 30 to 45 मिनट्स, 30 मिनट से लेके 45 मिनट तक के हम म्यूजिक पीसीज होते हैं. क्लासिकल, वेस्टर्न क्लासिकल म्यूजिक, सिम्फनीज होती हैं मोजार्ट के, बाख के, हैंडल के, चाइकोव्स्की के, और बहुत सारे डिफरेंट बड़े बड़े कंपोजर्स हैं, बाख वगैरह, उनके हम म्यूजिक यूज करते हैं. और हम हजारों सुनते हैं और हजारों बार एक म्यूजिक को सुनते हैं और फिर उसका एनालिसिस करते हैं और फिर हम चूज करते हैं म्यूजिक. फिर उसके बाद जब ये एक्सपीरियंस हो जाता है म्यूजिक का, तो देन वी कम टू द क्लोजर ऑफ द सेशन. तो उसके अंदर हम फैसिलिटेटर जो होता है असिस्ट करता है क्लाइंट को फॉर वेकिंग स्टेट ऑफ कॉन्शियसनेस जो होती है, उसके अंदर वो वापस लेके आता है. और फिर हमारा आखिरी होता है पोस्टल्यूड, जिसके अंदर हम पूरा इंटीग्रेट करते हैं पूरे सेशन के एक्सपीरियंसेस को, इमेजिनेशंस को, उसकी जो इमेजरी थी उसको. और फिर हम डिफरेंट टेक्निक यूज करते हैं, या तो हम डिस्कशन करते हैं या हम क्लाइंट से कहते हैं कि उसको ड्रॉ करे, ड्रॉइंग बनाए उसके ऊपर, जो भी उसको इमेजेस नजर आई जहन के अंदर थ्रू म्यूजिक उसको ड्रॉ करे, एंड देन वी डिस्कस दोज इमेजेस विद क्लाइंट. और फिर उसके हम रिजल्ट निकाल के देन वी प्लान फॉर द नेक्स्ट सेशन. सो दिस इज द प्रोसेस ऑफ बोनी मेथड ऑफ गाइडेड इमेजरी एंड म्यूजिक. इट्स टोटली थेरेप्यूटिक. तो ये है इसका. अच्छा, इसके लिए मैं जिस तरह बोनी की एक बुक है उसके अंदर बोनी ये कहती है कि म्यूजिक कैन सस्टेन और ऑल्टर योर इमोशंस. समझ में आ गई बात कि म्यूजिक जो है वो या तो आप जिस इमोशन में उसको सस्टेन भी करा सकता है, या आप जिस इमोशन में या जिस फीलिंग में बैठे हुए हैं उसको ऑल्टर भी कर सकता है. अगर आप सैड हैं तो आपको फौरन से हैप्पी कर देगा. दिस इज द पावर ऑफ म्यूजिक. कॉर्टिसोल का आपको पता होगा, कॉर्टिसोल लेवल को कंट्रोल करता है ब्रेन में म्यूजिक जो है वो. ये सारी रिसर्च बेस्ड बातें हैं, ये मैं ऐसे ही आम शायद नहीं कर रहा हूं, इट्स ऑल रिसर्च बेस्ड. तो किस तरह से, अच्छा अब मैं एक छोटा सा एग्जांपल आप लोगों को देता हूं. मैं दो म्यूजिक पीसेस प्ले करूंगा, थोड़ा 10 मिनट लगेंगे आपको सुनने में. पहले एक म्यूजिक पीस प्ले करता हूं और उसके बाद आपके कमेंट लूंगा. तो जस्ट यूज योर हेडफोन्स, इसके अच्छे रिजल्ट्स के लिए प्लीज यूज योर हेडफोन्स. आई एम शेयरिंग माई स्क्रीन एंड देन आई विल प्ले दैट म्यूजिक. जी क्या बात समझ में आई? बड़ा अच्छा लगा. अगर 2 मिनट और चलता तो मैंने सो जाना था. ठीक है, और कोई बताएगा? बाकी सब लोग खामोश हैं. आरजू मलिक, आदिल, फारूक शेख, तनवीर, फातिमा, अनुद्रत, साइमा, किश्वर, कोई नहीं बोल रहा आज, सब खामोश क्यों बैठे हैं? कुछ तो बोलें यार आप लोग भी. मुझे तो ये पीस सुन के लाइक इट रिमाइंडेड मी ऑफ मेमोरीज, पुरानी ओल्ड नॉस्टैल्जिक हो गई हूं मैं. बिल्कुल ऐसा ही, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है. बेसिकली दिस पीस इज फ्रॉम सीक्रेट गार्डन, एक बड़ा अच्छा ग्रुप है जो कि इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक और वोकल भी कुछ किए हैं उन्होंने, लेकिन इंस्ट्रूमेंटल ज्यादा करते हैं ये लोग. दिस म्यूजिक टाइटल इज Sanctuary. Sanctuary mean a refugee, you know, or safety from persecution, और इस तरह से danger से आपको कुछ इस तरह से. तो वो जो है वो थोड़ा सा इसका जो आप outcome कहें कि वो इतना ज़्यादा positive नहीं है, थोड़ा सा आपको slow down कर दिया होगा इस music में. ठीक है ना, थोड़ा सा जो है वो इस तरफ आ जाता है ये. हम इसको कोई हैप्पी म्यूजिक नहीं कह सकते, ठीक है ना, हम इसको कोई हैप्पी म्यूजिक नहीं कह सकते या हम कुछ और नहीं कह सकते. लेकिन अब जो मैं एक दूसरा म्यूजिक प्ले कर रहा हूँ, इट इज कंट्रास्ट. अभी जो आप बिल्कुल लो डाउन होके बैठे हैं तो वो थोड़ा सा आप में उम्मीद है कि चेंज आएगा. एंड देन आई विल शेयर माई स्क्रीन फर्स्ट एंड देन आई विल प्ले दिस म्यूजिक एंड देन आई. हाँ जी, अब बताइए.
For me, it was more like celebration and love and hope. Very nice. Very good. Amen. See, all quite. Exactly, sir. It was very inspirational. हाँ ठीक है एंड एनीवन एल्स मैंने एक्चुअली जी जी मैंने अपना कमेंट लिखा था यहाँ पे आप शायद इस वक्त पढ़ नहीं रहे फॉर मी इट्स होप न्यू होराइज़न्स समथिंग एक्साइटिंग वेरी नाइस वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड ठीक है और कोई एनीवन एल्स आई टोटली एग्री विद शहीरा मुझे वो वो जो पुराने जमाने के जो जिसमें कासल्स और सेलिब्रेशंस वो वाले मोमेंट्स याद आ रहे थे आई कुड सी दैट इन माय माइंड ठीक हो गया बिल्कुल ठीक हो गया ये व्हेन आई वाज डूइंग माय बीएमजीआईएम इन यूएसए तो आई वाज इन न्यूयॉर्क और मेरे कुछ सेशंस न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी में होने थे पूरा एक सेमिनार हमारा न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी में हुआ था I started from Pacific University, California. पहला सेमिनार मेरा वहाँ हुआ था और ये लास्ट से पहले वाला एक शायद सेमिनार जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ न्यूयॉर्क में था तो आई वॉज लिविंग इन इन क्वींस एरिया तो मैं क्वींस की तरफ रहता था तो देन वन ऑफ माई फ्रेंड शी शेयर्ड दिस म्यूजिक विद मी मुझसे उसने शेयर किया और उसने कहा कि देन लिसन टू दिस विद दैट फूल तो आई वॉज सिटिंग इन द सबवे मैं ट्रेन में बैठ के मैनहट्टन आ रहा था न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी जाने के लिए देन आई स्टार्टेड लिसनिंग दिस म्यूजिक तो मतलब और इत्तेफाक से जब मैं ये म्यूजिक मेरा मंजिल जब आ गई और दरवाज़ा खुला ट्रेन का एंड देन आई केम आउट और मैं जब बाहर आया तो न्यूयॉर्क की बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स मुझे नजर आई और इस म्यूजिक का एंड हो रहा था बिल्कुल तो मुझे मजा आ गया था इस म्यूजिक का एंड इट इज रियली इट्स अबाउट अ जर्नी बेसिकली अगर इस म्यूजिक को हम पूरा एनालिसिस करें तो इट इज अबाउट अ जर्नी कि इसमें जो फ्लूट और वो बीच में थोड़ा स्लो पोर्शन आता है वहां पे ये आपकी स्ट्रगल शो कर रहा होता है ठीक है ना वहां पे ये आपकी स्ट्रगल शो कर रहा होता है कि किस तरह से आप स्ट्रगल कर रहे हैं अपनी लाइफ के अंदर आप और किस लिए कर रहे हैं टू अचीव समथिंग ठीक है ना टू अचीव समथिंग बेसिकली आपका जो फाइनल जब आप पहुंचते हो और जब आप पीक के ऊपर ये म्यूजिक पहुंचता है और जब ये एंड होता है तो यू फेल्ट दैट यू हैव अचीव्ड योर गोल्स और आपने वो अपने गोल्स अचीव कर लिए हैं तो वो पूरी इसी तरह से वो जिस तरह न्यूयॉर्क की बड़ी बड़ी ऊंची बिल्डिंग है और पीक के ऊपर इंसान पहुंच जाता है तो देन आई रियलाइज्ड कि हाँ दिस इज द राइट टाइटल फॉर दिस म्यूजिक क्योंकि जब हम कुछ अचीव करते हैं जिंदगी में या कभी भी कोई भी चीज कोई भी आपका छोटा से छोटा हो या बड़े से बड़ा गोल जब इंसान अचीव करता है तो क्या करता है उसके बाद का रिस्पांस क्या होता है कैन एनीवन टेल मी सेटिस्फैक्शन दिस इज गुड आरजू सेलिब्रेशन क्या होता है जब हम कुछ अचीव करते हैं तो हम सेलिब्रेट करते हैं So the title of this music, it is also from Secret Garden, is Celebration. तो जो अच्छा कंपोजर होता है ना वो जब कोई म्यूजिक कंपोज करता है कोई चीज क्रिएट करता है तो उसको पता होता है कि इसके आउटकम्स क्या आने उसको पता होता है कि इसके आउटकम्स क्या आने उसी हिसाब से एक अच्छा कंपोजर अपने उस म्यूजिक का टाइटल सिलेक्ट करता है तो इसका टाइटल सेलिब्रेशन इट इज बाय द सीक्रेट गार्डन बड़ा अच्छा group you can also listen I will share on whatsapp as well so you can share it aur bhi main kuch music share karunga so that's it I think ke kafi maine aap logon ka time le liya bore kiya aap logon ko aaj maine yahan bitha ke to baaki hum end pe kuch questions le lete hain shayad alina would like to ask something bilkul uske baad we will wind it up because bilkul theek hai ab agar kisi ko koi sawal hai to bilkul kare अस्सलाम वालेकुम वंस अगेन ओके सुहेल साहब फेसबुक पे फरीहा अंजुम ने क्वेश्चन किया है हाउ कैन यू डील विद हाइपर एक्टिविटी एंड पुअर कंसंट्रेशन विद म्यूजिक थेरेपी वेरी नाइस अच्छा क्वेश्चन है अच्छा अब मैंने आखिर में जो अब इसका जवाब यही दो म्यूजिक से मैं देता हूँ जो आखिर में सुनाया मैंने पहला म्यूजिक जो मैंने आपको सुनाया उसने आपको क्या किया थोड़ा सा आपके जो रिफ्लेक्सेस थे वो स्लो किए थे नहीं किए थे किए थे ना और बाद वाले म्यूजिक ने आपको थोड़ा सा मोटिवेट कर दिया था अपलिफ्ट कर दिया था तो जो हाइपर एक्टिव बच्चे होते हैं
वी स्टार्टेड थेरेपी, जब हम स्टार्ट करते हैं बाय लिसनिंग, उनको हम म्यूजिक सुनाते हैं, और मेरे पास इस तरह के म्यूजिक हैं जो कि उनकी ब्रेन वेव्स को कंट्रोल करते हैं, हाइपर एक्टिव बच्चों की, ठीक है ना। तो उन ब्रेन वेव्स को जब हम कंट्रोल करते हैं, जो वेव्स आपकी जिस वक्त एक्टिव हुई हुई होती हैं, उन वेव्स को देखिए, म्यूजिक जब आप सुनता है ना इंसान, तो आपकी ब्रेन वेव्स में डिस्टर्बेंस पैदा करता है म्यूजिक, और हर म्यूजिक की एक फ्रीक्वेंसी होती है, हर म्यूजिक की एक फ्रीक्वेंसी होती है। तो जो ब्रेन की फ्रीक्वेंसी है, ब्रेन वेव्स की जो फ्रीक्वेंसी होती है, म्यूजिक कोशिश करता है कि उस ब्रेन की फ्रीक्वेंसीज को मैच कर ले अपनी फ्रीक्वेंसीज के साथ, ठीक है। तो वो जो हाइपर एक्टिव किस्म की वेव्स हैं, उसके लिए हमारे पास कुछ लिसनिंग के लिए कुछ इस तरह के म्यूजिक हैं, जिनसे हम बच्चों की हाइपर एक्टिविटी को कंट्रोल करते हैं, और वो उनकी ब्रेन वेव्स को स्लो डाउन करके उनको थोड़ा सा काम डाउन करते हैं। हम रिस्पर्डॉल या हम कोई दूसरी दवाएं तजवीज नहीं करते, ठीक है ना, बिकॉज म्यूजिक इज ऑल्सो अ मेडिसन। आई एम ऑल्सो अ मेंबर, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आई एम ऑल्सो अ लाइफ टाइम मेंबर ऑफ एसोसिएशन ऑफ म्यूजिक एंड मेडिसन, कि हम म्यूजिक एंड मेडिसिन, उसके लिए पूरी बड़ी अच्छी अच्छी रिसर्च मुझे भेजते रहते हैं वो लोग, तो मैं उसका लाइफ टाइम मुझे ऑनरेरी मेंबर उन लोगों ने बनाया हुआ ड्यू टू पाकिस्तान, क्योंकि लोग कहते हैं ना कि पाकिस्तान से कुछ नहीं होता, पाकिस्तान में पता नहीं बस दहशतगर्दी रहता है। तो जब मेरा पता चलता है कि एक म्यूजिक थेरेपिस्ट भी बैठा है पाकिस्तान में, तो मुझे बड़ी अच्छी अच्छी जगहों से ऑफर्स आती हैं सेमिनार्स की, इसकी उसकी और चीज़ों की। तो बहरहाल आई एम द लाइफ टाइम मेंबर। तो बाकी बिहेवियर ठीक है, बाकी बिहेवियर के लिए हम डिफरेंट, जिस तरह से मैंने वीडियो आपको दिखाई थी, उस बच्चे का बिहेवियर डिस्ट्रक्टिव था, थोड़ा सा रो रहा था, चीख रहा था, लेकिन किस तरह से उसको गिटार जब उस थेरेपिस्ट ने प्ले किया और साथ में सॉन्ग उसके साथ गाया, और उसका नाम लेके गाया उस बच्चे का, बेंजी नाम था उसका। और इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि जब आप सिंगिंग करें बच्चे के साथ, या हेलो सॉन्ग गाएं, या कुछ भी करें, तो देन जो है कॉल हिज और हर नेम, ठीक है ना, उसका नाम लेके गाएं साथ में। जैसे हम, मैं बहुत सारे सॉन्ग बनाता हूँ बिहेवियर कंट्रोल के लिए, फना जैसे आसिफ इज द गुड बॉय और वट एवर, जो भी इस तरह से करके, डिफरेंट क्रिएटिविटी है म्यूजिक के अंदर, तो इस तरह से हम क्रिएट करते रहते हैं, तो उससे बच्चों का बिहेवियर भी कंट्रोल होता है, और जो जिस तरह से आपने हाइपर एक्टिविटी का बताया था, तो हम थ्रू जो है रिसेप्टिव टेक्निक, जो लिसनिंग की टेक्निक है, उसके थ्रू हम जो है वो हाइपर एक्टिविटी को कंट्रोल करते हैं। आई थिंक बिल्कुल एक बाकी तो पेरेंट्स आपको अप्रिशिएट करें फेसबुक पे, वो इंशाल्लाह जब ये सेशन खत्म होगा तो यू कैन सी देम फॉर योरसेल्फ। आई हैव फ्यू क्वेश्चंस रिगार्डिंग दिस थिंग, म्यूजिक थेरेपी स्पेशली अब्रॉड में बहुत ज्यादा यूज में आ रही है। दो प्रोटोकॉल ऐसे हैं, एक न्यूरो फीडबैक और एक है SSP सेफ एंड साउंड प्रोटोकॉल, जिसमें भी म्यूजिक की कुछ फ्रिक्वेंसीज को लेके वेगस नर्व को ट्रांस वो कहते हैं ना स्टिमुलेट किया जाता है, जिससे कि बच्चे में कहते हैं कि बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन में, स्पीच में, कोऑर्डिनेशन में बहुत बेहतरी आती है। तो आई वांटेड टू आस्क कि जो आप म्यूजिक थेरेपी करते हैं उसमें क्या इन्हीं टेक्निक्स को इनकॉर्पोरेट करवाए जाते हैं, या आप सिर्फ आपकी BMGIM है उन्हीं टेक्निक्स को आप फॉलो करते हैं? देखें हलीना, बहुत अच्छा सवाल है और ये बहुत इम्पॉर्टेंट सवाल आपने किया है, और मैं इसका बहुत जवाब देना भी ज़रूरी समझूंगा, बिकॉज जो वो SSPS और दूसरे जो टेक्निक्स और या जो आपका न्यूरोफीडबैक है, हाँ, और इसके अलावा एक और है, मेरे जहन में उसका नाम निकल रहा है, बीट्स के नाम से है कुछ, बीट्स के ऊपर है कुछ, एक बायो रेजोनेंस आई थिंक इस तरह का ऐसे ही कुछ है। तो उसमें जो बहुत सारे म्यूजिक है ना, वो बहुत बाज दफा अच्छे खासे बल्कि केसेस के अंदर वर्स्ट कर देते हैं केसेस को, वर्स्ट कर देते हैं केसेस को। हम ऐसी कोई चीज नहीं यूज करते जो कि बिल्कुल ही अननेचुरल सी हो। देखिये म्यूजिक में नेचुरल जो फ्रीक्वेंसीज हैं, नेचुरल जो टोन्स हैं, हम वही यूज करते हैं। हम सिर्फ अब हमारी स्ट्रेटजी, हमारी टेक्निक अलग होती है। अब एक आम म्यूजिशियन और एक म्यूजिक थेरेपिस्ट में बहुत फर्क होता है। म्यूजिक थेरेपिस्ट जो होता है वो प्लान करके स्ट्रक्चर्ड वे के अंदर म्यूजिक को यूज कर रहा होता है, ठीक है ना। तो
तो लेकिन हम उस तरह का कोई, हम उस तरह की कोई फ्रीक्वेंसी यूज नहीं करते, बायनॉरल बीट, सॉरी हाँ वो बायनॉरल बीट। अभी एक मेरे पास केस आया था सियालकोट से, मैं लाहौर में ही था और सियालकोट से एक लड़का, अच्छा खासा बड़ा बैचलर्स किया हुआ वो लड़का, और उसने बायनॉरल बीट सुन ली कॉन्सेंट्रेशन के लिए और उसके लिए, और उसका दिमाग फिर गया था, वो पूरी पूरी रात जागता था, हाइपर एक्टिव हो गया था वो मजीद और ज्यादा, मतलब नॉर्मल था वो, कोई ऑटिस्टिक नहीं था या कोई उसको कोई एनी ही डिडंट हैव एनी डिसऑर्डर, पूरी लाइफ में उसको कोई डिसऑर्डर नहीं हुआ, कभी कुछ नहीं हुआ, एक नॉर्मल बच्चा लड़का था वो, और उसने सिर्फ बायनॉरल बीट्स का ये एक्सपीरियंस कर लिया था। वो मेरे पास फिर आया था कि मुझे बताएं मैं क्या करूं, तो मैंने फिर उसको कुछ चीजें जो मुझे आती थी वो मैंने बताई थी, कुछ उसको हुआ था थोड़ा बहुत फायदा उससे। तो इस तरह की प्लीज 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 कोई भी अननेचुरल फ्रीक्वेंसीज, जिस तरह बायनॉरल बीट का पता है क्या होता है आपका, बायनॉरल बीट का मैं बता देता हूँ होती बनती किस तरह से, और इसी तरह से और दूसरी फ्रीक्वेंसीज जिन लोग ये लोग डिजाइन करते हैं, कहते हैं कि जिससे बहुत कोई कॉन्सेंट्रेशन हो जाएगी आपकी, और ये वो होती होगी लेकिन आई डोंट बिलीव, होती होगी लेकिन आई डोंट बिलीव, क्योंकि इसके जो है ना बिल्कुल वर्स इफेक्ट्स भी देखे हैं मैंने। तो उसमें क्या है कि बायनॉरल बीट इस तरह बनती है कि फर्ज करें एक म्यूजिक जो है वो 440 हर्ट्ज के ऊपर बना हुआ है, सेम म्यूजिक वो रिकॉर्ड करते हैं 445 हर्ट्ज के ऊपर, उन दोनों म्यूजिक को मर्ज करते हैं और फिर वो म्यूजिक प्ले करते हैं, तो वो एक इस तरह की एक बीट बन जाती है वो, जो कि दोनों दोनों फ्रीक्वेंसीज क्लैश हो रही हैं, होती हैं आपस में, बस वो म्यूजिक ही रहा होता है, लेकिन आपको बिल्कुल अगर आप उसको बहुत ध्यान से गौर से सुनेंगे तो वो बायनॉरल बीट आपको सुनाई देगी, वरना आपको ऊपर म्यूजिक, लेकिन वो बायनॉरल बीट आपके दिमाग में आपकी ब्रेन वेव्स पे काम कर रही होती है। तो मेरे हिसाब से वो चीजें इस्तेमाल करना ठीक नहीं है। आप नॉर्मल म्यूजिक, आप बच्चे के साथ बैठ के गाना गा लें यार, आप उसको कोई इंस्ट्रूमेंट दे दें प्ले करने के लिए, आप और बहुत सारी टेक्निक्स यूज कर सकते हैं, क्यों आप वो चीजें यूज कर रहे हैं जिस जो के जिसका जो है वो वर्स इफेक्ट हो सकता है, बिल्कुल उल्टा हो सकता है। यही चीज मैंने भी रीड आउट की थी इनके बारे में कि स्पेशली अगर किसी बच्चे को सीजर्स की हिस्ट्री है तो उनके लिए एससी फ्रीक्वेंसीज बहुत ज्यादा हार्मफुल हो सकती हैं, वो सीजर्स को ट्रिगर और मजीद कर सकती हैं। तो इन केस सिनेरियो में, बिकॉज वही चीज है पाकिस्तान में, जब भी कोई चीज एक फेमस होती है तो पेरेंट्स विदाउट इवन थिंकिंग के ये चीज को फॉलो करना चाहिए या अपनी रिसर्च उतनी नहीं करते, दे ब्लाइंडली फॉलो दैट थिंग। तो आपको यहाँ पे बुलाने का मकसद भी यही था कि एक थेरेप्यूटिक पॉइंट ऑफ व्यू से इस चीज को हम कैसे कैटर कर सकते हैं, और म्यूजिक इज ट्रूली वो कहते हैं ना आपकी सोल का, वो कहते हैं ना इट्स अ डाइट फॉर योर सोल, सो इफ वी कैन लिसन टू रेगुलर म्यूजिक और अपने बच्चों को इंक्लूड करें लाइफ में तो वो भी सारी रेगुलर एक्टिविटीज करें। अब जिस तरह आपने बताया सीजर्स का और एपिलेप्सी, इसको हम पता है क्या नॉर्मल म्यूजिक से कंट्रोल करते हैं, एक म्यूजिक है मोजार्ट का, मोजार्ट वाज अ ग्रेटेस्ट कंपोजर अब तक दुनिया में, जिसको हम ग्रेटेस्ट कोई जीनियस ऑफ म्यूजिक कहते हैं मोजार्ट को कहते हैं। तो मोजार्ट का एक पियानो सोनाटा है इन डी मेजर फॉर टू पियानोज, वो दो पियानोज पे प्ले किया हुआ है, 8K 448K बिल्कुल याद है आपको, बिल्कुल ऐसा ही है, ठीक है ना। तो वो हम प्ले करते हैं टू कंट्रोल एपिलेप्सी और उनके जो फिट्स पड़ते हैं बच्चों के, और वो बहुत फायदेमंद है भी, उसमें कोई अलग से ब्रेन वेव्स नहीं है, उसके अंदर कोई बायनॉरल बीट नहीं है, वो एक सिंपल म्यूजिक है, दो पियानो पे बजा हुआ, नॉर्मल फ्रीक्वेंसीज यूज हो रही है, लेकिन उसमें कुछ ऐसी बात है, उस पर रिसर्च हो रही है, मजीद रिसर्च हो रही है उसके ऊपर। ये जो पुराने कंपोजर्स गुजरे हैं इनके म्यूजिक तो इन्होंने 400-600-600-800 साल पहले बना दिया, लेकिन अब तक उन म्यूजिक के ऊपर रिसर्च हो रही है कि उसका फायदा क्या है। तो बहुत काम हो रहा है, मजीद होता रहेगा आगे। तो थैंक यू वेरी मच ऑल ऑफ यू फॉर अटेंडिंग द सेशन, और इंशाल्लाह लीना आई विल डिस्कस विद यू एंड वेरी सून आई विल अनाउंस अ कोर्स फॉर पेरेंट्स। मैं कोर्स और ये मैंने डिजाइन ऑलरेडी किया हुआ था, मैंने एक उसका कोहोर्ट जो है वो करा चुका हूँ मैं कुछ अपने जान पहचान के जिन्होंने मुझे किया था, लेकिन मैं आपके प्लेटफॉर्म से इसको जो है वो दोबारा लॉन्च करूंगा, और इंशाल्लाह आई विल गिव 50% डिस्काउंट टू द नीडी पेरेंट्स, जिनको जरूरत है जो नहीं अफोर्ड कर सकते, तो आई विल गिव 50% डिस्काउंट फॉर दिस कोर्स, और बहुत जल्दी मैं आपसे कांटेक्ट करूंगा एंड देन आई विल शेयर द ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस कोर्स।
और ये 24 to 36 आवर्स का कोर्स होगा. आई विल ट्राई टू वाइंड इट अप विद इन अ मंथ. एक महीने में मैं सिर्फ वीकेंड्स रखूंगा, सिर्फ सैटरडे एंड संडे, 3 to 4 hours, 3 to 4 hours ईच सैटरडे एंड संडे, और इसको हम कंक्लूड कर लेंगे. तो जो ये कोर्स कर लेगा फिर वो बहुत मजे से जो है वो म्यूजिक थेरेपी की टेक्निक्स को तो इतने अच्छे से नहीं कर पाएगा यूथ, लेकिन कुछ एक्टिविटीज हम उसको इस तरह से डिजाइन करवा देंगे और वो खुद भी कर पाएगा और म्यूजिक को समझ भी पाएगा कि वो अपने बच्चों के साथ बैठ के वो एक्टिविटीज करे, अपने और दूसरे बच्चों को उसको बिठा के करे वो एक्टिविटीज. क्योंकि जाहिर है आई एम द ओनली म्यूजिक क्वालिफाइड म्यूजिक थेरेपिस्ट इन पाकिस्तान. अब मैं हर जगह नहीं जा सकता, तो मैं उनकी आसानी के लिए ये कोर्स इंशाल्लाह बहुत जल्दी विद इन अ मंथ में इसको मैं इंशाल्लाह ऑफर कर दूंगा. थैंक यू सो मच सर, सो स्वीट ऑफ यू, दैट इज रियली स्वीट. थैंक यू सो मच मेल साहब फॉर कमिंग अप एंड यू आर वेलकम, सो मच नॉलेज एंड थैंक यू फॉर ऑल द पार्टिसिपेंट्स जो 2 घंटे से हमारे साथ हैं. थैंक यू सो मच फॉर योर प्रेजेंस और प्लीज अपने फीडबैक हमें जरूर दीजिएगा. आल्सो टेल अस कि आप किस बारे में चाहते हैं कि हम वेबिनार्स अरेंज करें. ऑलवेज रिमेंबर कि ऑटिज्म रिसोर्स ग्रुप इज योर पेज, इट्स योर प्लेटफॉर्म. So do communicate with us with your opinion. Thank you so much, everyone. We shall meet you all some other day. Thank you so much once again. Take care, everyone. Allah Hafiz.